Hello everyone, hope you're all doing well. Welcome or welcome back to this channel. This reading is about predictions for the rest of 2024. July से लेकर December 2024, ये जो 6 months है ये आपके कैसे रहेंगे, जो भी information prediction spirit आपके लिए करना चाहती है, आपको information messages देना चाहती है, वो आपको इस reading में मिलेंगे. So let's hop right into the reading now. हेलो एंड वेलकम टू दिस सेटअप. हमेशा की तरह वी आर गोना हैव 3 piles. तो आपने अपनी पाइल सिलेक्ट करनी है अकॉर्डिंग टू योर डेट ऑफ बर्थ. जो पाइल नंबर 1 है इट इज़ ऑफ सात्विक साइंस, कैंसर, लियो, सजिटेरियस, स्पाइसीज, ये सात्विक साइंस है. तो इन साइंस के सीजन में अगर आप बॉर्न हुए हो देन यू हैव टू पिक पाइल 1. अगर आपका बर्थडे एरी, टॉरस, जेमिनी या फिर लिब्रा साइंस के किसी एक सीजन में आता है, इन साइंस के सीजन्स में से किसी एक सीजन में आता है तो रजासिक साइंस के सीजन से पिक पाइल नंबर 2. अगर आपका बर्थडे वर्गो, स्कॉर्पियो, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस साइन के सीजन में से किसी एक सीजन में आता है देन यू हैव टू चूज पाइल नंबर 3. ये आपके तामसिक साइंस की पाइल है. सो It just a way, all right. It does not mean कि अगर आपका birthday tamasic signs वाले seasons में से किसी एक season में आता है so you're a bad person. It's not like that. But इसको हम ऐसे, इन signs को हम ऐसे classify करते हैं, all right. So no hate to tamasic signs. Tamasic signs are extremely important. Like Virgo is about detail orientation. It's about problem solving. Scorpio is again about sudden transformations. But hey, transformation is also very important. Changes are extremely important. समय के साथ बदलाव बहुत ज़रूरी है. Capricorn, it's again about work, it's about career, it's about effort, it's about हम दुनिया में क्या कर्म करते हैं, that is Capricorn. Aquarius is about large organization, multinational companies, wildlife. So you know every sign is very important. Doesn't mean कि तामसिक is bad, it's definitely not. It's very innovative. So जिस भी साइन के सीजन में आपका बर्थडे आता है वो वाला आपने साइन पिक करना है, मतलब वो वाला पाइल आपने पिक करना है. दैट इज़ गोना बी योर रीडिंग, दैट इज़ गोना बी योर पाइल. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद योर रीडिंग्स नाउ. हेलो पाइल नंबर 1. सो दिस इज़ योर रीडिंग. यू चोज दिस पाइल बिकॉज आपका बर्थडे सात्विक साइंस वाले सीजन्स में से किसी एक सीजन में आता है. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद योर रीडिंग. सो क्या प्रिडिक्शन है आपके लिए पाइल नंबर 1 फॉर द रेस्ट ऑफ 2024, जुलाई से लेकर दिसंबर 2024. व्हाट इज़ हैपनिंग फॉर यू पाइल 1, व्हाट कैन यू एक्सपेक्ट your life in the second half of 2024. Okay, we have, it says hello again, recycle, recover. Okay, it gives me this message pile number 1 that you guys are recovering from something. You guys maybe went through some emotional hurt or some physical hurt, and second half jo hoga 2024 ka, it's all about healing, it's all about mending things, it's also about forgiving other people. तो यहाँ पर आप बहुत सुलझे हुए विचारों के इंसान नज़र आ रहे हैं इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. आई सी दैट you know a lot of healing is on the cards, and especially green color is the color which shows ki aap nature ke sath bahut sara time spend karne wale ho, and I feel that many of you can go to vacations or can take a lot of holidays in the second half of 2024. अपने work से आप holidays लेते हुए नज़र आ रहे हो because you want to travel or because you want to relax a bit, you want to take breath of fresh air. So I see travel is also, I feel there is travel definitely. Then I see evil eye, protection. So again I feel that ki yahan par koi hurt hai, emotional hurt hai, physical hurt, and you're recovering from it, and aap apne aap ka bahut take care kar rahe ho. Aap wapas se hurt nahi hona chahte physically ya emotionally, you don't want to be hurt again, so that's why you're protecting yourself. I also see you buying jewelry. I feel you guys are buying jewelry in the second half of 2024. It can be gold jewelry, silver jewelry, but somehow some sort of jewelry, even artificial jewelry you're buying. Suddenly interest jo hai wo jewelry mein hoga. Whether it's a bracelet, pendant or a ring, whatever, you are buying jewelry. And I also feel with the evil eye protection card here, jaise number 1 bhi hai,
So it is giving me this message. Many of you can buy crystals or crystal bracelets. So some, you know, like healing crystals are buy kar rahe ho, usko cleanse, energize kar rahe ho, you are doing full moon rituals or some sort of these things, some rituals. So this is definitely on the cards. Phir mountains ka card hai, obstacles ka card hai. So yes, there are certain things in your life jo aapko mushkil lagti hai aur aap un sabhi cheezon ko face kar rahe ho. Second half of 2024, I feel ki bahut sari cheeze nahi ho rahi hai, kam cheeze hai par bahut important aur bhari bharkam cheeze hai. To jo chote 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 sare kaam hai, इट कुड हैव हैपन कि वो फर्स्ट हाफ ऑफ 2024 में कर लिया. अब जो सेकेंड हाफ ऑफ 2024 है, जुलाई से लेकर दिसंबर तक, आप कोई बड़े काम कर रहे हो, जैसे हम कहते हैं पहाड़ जैसी बड़ी प्रॉब्लम है, पर जब हम करने जाते हैं उसको सॉल्व, तो हमें रियलाइज़ होता है कि इट वॉज नॉट दैट बिग ऑफ अ प्रॉब्लम. तो आपको ऐसा लगेगा कि सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में आप बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, बड़ी चीज़ों को देख रहे हो और उनको उनके ऊपर काम कर रहे हो. So I see this. And आप अपनी health को importance बहुत दे रहे हो, अपनी physical और mental health दोनों को बहुत ज़्यादा importance दे रहे हो. Because you feel like कि important चीज़ें हैं, अगर ये चीज़ें नहीं हैं तो आप अपना काम नहीं कर सकोगे, आप अपने career में अपना 100% नहीं डाल पाओगे, आपके relationship suffer कर सकते हैं. So first you want to take care of yourself and nothing is wrong in that. So आप अपने आप की health को, physical and mental health को काफ़ी ऊपर रख रहे हो, आगे रख रहे हो और उसको अपना प्रायोरिटाइज कर रहे हो. सो इट्स नॉट, इट्स एक्चुअली अ गुड थिंग. देन आई सी सैडनेस कार्ड अगेन. आई सी कि यहाँ पर कोई हर्ट तो है, कोई इमोशनल हर्ट तो है या कोई फिजिकल हर्ट तो है. एंड दैट्स वाई जो ये सेकेंड हाफ है, इट्स अबाउट रिकवरिंग फ्रॉम द सैडनेस, इट्स अबाउट रिकवरिंग फ्रॉम द पास्ट. देन वी हैव द स्ट्रेंथ कार्ड एज वेल. सैडनेस के साथ स्ट्रेंथ कार्ड भी आया है, जो कि शो करता है कि जो आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस हुए हैं उन्होंने आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाई है और आपको ये भी चीज़ रियलाइज़ कराई है कि आपके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है और आपको कितना अभी अपने आप पर वर्क करने की ज़रूरत है. बट आई डू सी विद द स्ट्रेंथ कार्ड हेयर, विद द पिलर हेयर, आपको सपोर्ट ज़रूर मिलेगा दूसरे लोगों से और आप अपने आप को भी बहुत सपोर्ट करते हुए नज़र आ रहे हो, अपने आप को भी बहुत मोटिवेट करते हुए नज़र आ रहे हो. अगर आप खुद मोटिवेट नहीं होते तो आप कोई यूट्यूब वीडियो देखते हो, कोई मोटिवेशनल स्पीकर को सुनते हो और मोटिवेट होते हो. हर आप एडल्ट बनते जा रहे हो, आपको रियलाइज़ हो रहा है कि अच्छा, इफ़ आई एम फीलिंग दिस वे, अगर मैं सैडनेस फील कर रहा हूँ, मैं मेलंकोलिक फील कर रहा हूँ, तो इट्स नॉट गुड, मुझे इसके लिए कुछ करना चाहिए, मुझे कुछ सुनना चाहिए या मुझे कहीं जाना चाहिए, मुझे थोड़ा ब्रेक लेना चाहिए. बिकॉज यू रियलाइज़ कि अगर मेरा मेंटल हेल्थ अच्छा नहीं है तो मेरे फिजिकल हेल्थ को इम्पैक्ट करेगा एंड दैट विल लीड टू अ बिगर प्रॉब्लम. हम कहने को तो कह देते हैं मन की पीड़ा तन की पीड़ा से ज़्यादा है, बट असल में तन की पीड़ा हो जाए ना तो मन की एक बार साइड हो जाती है. तन की पीड़ा बड़ी ख़तरनाक है, उसको हील होने में भी टाइम लगता है. सो यू रियलाइज़ कि मेंटल हेल्थ इज़ वेरी, यू नो, इट रन्स पैरेलल टू द फिजिकल हेल्थ और आपके फिजिकल हेल्थ पर ज़रूर इम्पैक्ट करता है आपका मेंटल हेल्थ. सो आई फील आप अपने मेलंकोलिक नेचर या सैडनेस जब भी फील करते हो तो आप कुछ ना कुछ अपनी खुशी के लिए ज़रूर कर रहे हो इन द सेकेंड हाफ ऑफ लाइफ. क्योंकि जब आप अपनी खुशी के लिए चीज़ें करते हो तो आप देखते हो कि आपकी लाइफ में चीज़ें बेटर होने लग जाती है. आप मुश्किल से मुश्किल काम को भी ईजिली कर पाते हो, ऑब्स्टिकल्स को फेस कर पाते हो और विक्ट्री आपको ज़रूर मिलती है. यू आर बिकमिंग रियली एन अडल्ट. You are not depending on other people for your happiness as well. Then we have focus card. Focus card ये message दे रहा है कि आपका power to focus increase हो रहा है, आपके एकाग्रता की शक्ति increase हो रही है. Again we have the butterfly here. पिछली readings में भी ना, अभी जो पिछले एक मैंने reading करी उनमें दो piles में बटरफ्लाई और ड्रैगन फ्लाई का कार्ड आया था अलग अलग डेक से. अगेन ये बटरफ्लाई और ड्रैगन फ्लाई अगेन यही शो कर रहा है दैट यू नो न्यू सीजन हैज स्टार्टेड, स्प्रिंग टाइम हैज स्टार्टेड. जहाँ पर चीज़ें ब्लूम करती है, स्प्रिंग टाइम, हार्वेस्ट सीजन, इसको रिप्रेजेंट कर रहा है बटरफ्लाई. एंड इट ऑल्सो इज शोइंग कि आपकी लाइफ में ये हार्वेस्ट सीजन है, आपकी लाइफ में ये स्प्रिंग सीजन है, आपकी आई वुड से आपकी लाइफ में एक ऐसा टाइम है जहाँ पर यू हैव ट्रांसफॉर्म्ड इनटू समथिंग ब्यूटीफुल.
आपके नेचर में, आपके लाइफस्टाइल में भी, आपके स्वभाव में बहुत अच्छे चेंजेस यहाँ पर आ रहे हैं. एंड आई सी विद द फोकस कार्ड कि यू गाइस आर वेरी मच फोकस्ड टूवर्ड्स समथिंग. और अगेन आई फील हेल्थ, मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ पर बहुत फोकस है, बहुत ज़्यादा. हम करियर के बारे में भी बात करेंगे, बट आई रियली फील पाइल नंबर वन यू गाइस आर एक्सट्रीमली फोकस्ड टूवर्ड्स योर मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ, really. And you will also notice new ideas are coming up in your mind. Agar problem hai to uske ideas, uske solutions bhi aapke paas aa rahe hai. You will notice this. Then we have the unexpected. So again I see unexpected support you're gonna get. Strength ka card hai. We have the pillar. Pillar support ka kaam karta hai. I see that's unexpectedly aapko support milega dusre logo se, especially one person in your family or one person at your workplace, someone, एक person ज़रूर होगा जो आपको unexpectedly मदद करेगा और आपको आपको एक different perspective देगा किसी चीज़ के ऊपर, जो आप कहोगे कि अरे ये तो मैंने सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी है, ये तो मेरे दिमाग में ही नहीं आया ये बात. तो मतलब एक बहुत unexpected वे से आपको वो person किसी चीज़ के बारे में एक perspective देगा. So this is also which I see is happening for you. हम कुछ specific cards pull करते हैं आपके career के बारे में और फिर आपके finances, personal life और physical and mental health के बारे में. So जिस भी stage of life पर आप हो, pile number one, education, job, business, जो भी आपका career है, उसके लिए यहाँ क्या prediction है जुलाई से लेकर दिसंबर 2024 तक. What are you doing in your career? The second half of 2024. Wheel of Fortune. Okay. I see change. I see changes, shifts happening in your career. I see के direction बदल रहा है और perspective बदल रहा है काम को लेकर. आप शायद पहले काम सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए करते थे, पर अब काम आप इसलिए भी करते हो कि आपको उससे emotional satisfaction हो. अगर आपको अपने काम में let's say emotional satisfaction नहीं है, change of work is going to happen, change of company is going to happen. And I also feel many of you are traveling due to your work. आप एक कंट्री से दूसरी कंट्री भी जा सकते हो ड्यू टू एजुकेशन, जॉब, बिजनेस, ये भी चीज़ है. या फिर एक सिटी से दूसरी सिटी भी जा सकते हो. बट आई डू सी चेंजेस, शिफ्ट्स हैपनिंग इन योर करियर. अगर आप अपने कंपनी से सेटिस्फाइड नहीं हो, आप दूसरी कंपनी में जाना चाहते हो, तो ये सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में हो रहा है. यू आर चेंजिंग कंपनीज, यू आर लीविंग अ जॉब एंड यू आर गेटिंग अनदर जॉब एज वेल. ऐसा नहीं है कि जॉब नहीं मिलेगा अगर छोड़ दोगे तो. नहीं, जॉब मिलेगा. एंड इनफैक्ट बेटर जॉब मिलेगा जहाँ पर आपको इमोशनल, फाइनेंशियल सेटिस्फैक्शन ज़रूर होगा, वर्क लाइफ बैलेंस ज़रूर होगा, बट काम में बदलाव है. लेट्स से अगर आप HR में थे, यू वर इन ह्यूमन रिसोर्स, सो नाउ यू आर गोइंग इन मार्केटिंग. मतलब थोड़ा चेंज ऑफ वर्क ज़रूर है, थोड़ा शिफ्ट ज़रूर है आपके काम में. So this is happening and again with the wheel of fortune, यही है कि आप भी इस चेंज को चाहते हो. आप चाहते हो कि मेरे काम में बदलाव आए. जो मैं अभी काम कर रहा हूँ, मे बी नॉट सो सैटिस्फाइड विद इट, आई एम नॉट सो हैप्पी विद इट, सो यू आर चेंजिंग. एजुकेशन में अगर आप हो, तो एजुकेशन में आपका फोकस ज़रा चेंज हो रहा है. अगर आपके मल्टीपल सब्जेक्ट्स हैं, तो शायद आप अभी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर फोकस करो, नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में वो फोकस किसी और सब्जेक्ट की तरफ जा रहा है. और इनफैक्ट आप ये चीज़ देखोगे कि डेजा वू बहुत ज़्यादा होना कि अरे ये तो चीज़ मैंने पहले पढ़ी हुई है, अरे ये सीन मैंने पहले देखा है. जैसे मैं इधर ही बैठा हुआ था, बैठी हुई थी इस टेबल पर, और ये पर्सन ये इधर थे, और लाइक यू विल सी अ लॉट ऑफ, यू विल फील अ लॉट ऑफ डेजा वू कि ये चीज़ पहले हो चुकी है. सो दिस इज़ गोना हैपन एट योर वर्क प्लेस, इन योर यूनिवर्सिटी, कॉलेज और at your workplace. अगर आप business में हो, so I see that you are spreading your business through social media. Many of you are, even if you guys are in jobs, then you even can become social media content creators. You can be on YouTube or Instagram, but you are creating content. I see if you are in acting, if you are in singing, आप ऐसे artistic चीज़ों में हो, तो आपको मौका मिलेगा अपने art को दूसरे लोगों के सामने present करने का. You guys are going to be on some sort of platform जहाँ पर suddenly आपके views एकदम से बढ़ जाते हैं. So this is what is happening. अगर अगेन अगर आपका business है, तो business आप
दूसरे स्टेट्स, सिटीज या कंट्रीज में स्प्रेड कर सकते हो थ्रू सोशल मीडिया, थ्रू इंटरनेट. तो ये यहाँ पर नज़र आ रहा है, रीब्रांडिंग करते हो आप चीज़ों को नज़र आ रहे हो. जो पहले ब्रांड आपका चल रहा था, आप उसको थोड़ा और दूसरे लोगों को अच्छे से बता रहे हो, मार्केटिंग बहुत अच्छी कर रहे हो, थोड़ा रीब्रांड कर रहे हो, कस्टमाइज कर रहे हो अपने करियर में चीज़ों को. सो दिस इज़ वॉट इज़ हैपनिंग इन योर करियर, वॉट यू आर डूइंग इन योर करियर. थोड़ा न्यूनेस यहाँ पर, नवीनीकरण आप करते हुए नज़र आ रहे हो अपने करियर का. और नवीनीकरण चाहिए भी, नवीनता अच्छी लगती है, एक ही काम करते रहते तो बोर हो जाता है. बिल्कुल. सो यू आर डूइंग समथिंग न्यू इन योर करियर एंड यू आर हैप्पी अबाउट इट, यू आर एक्साइटेड टू डू इट. एंड जैसे यहाँ पर ये रिसाइकिल का कार्ड है और इसी के ऊपर मैंने यहाँ जैसे करियर का कार्ड भी रखा हुआ है. सो आई फील करियर में जैसे हम यही बात कर रहे थे, रीब्रांड करना. चीज़ वही है बट उसको रीब्रांड करना, उसको फिर से कुछ एक न्यूनेस, उसको न्यू, उसके अंदर कोई चीज़ ऐड करना, पुरानी चीज़ में नई चीज़ ऐड करना, दैट कैन इवन हैपन इन योर करियर. पैकेजिंग बदलना अपने चीज़ों की, दैट कैन इवन हैपन. या इवन इट शोज़ कि जिस तरह से आप अपने आप को प्रेजेंट करते हो अपने करियर में, या जिस तरह के कपड़े आप पहन कर जाते हो अपने ऑफिस में, वो स्टाइल चेंज हो रहा है, आपके बात करने का स्टाइल चेंज हो रहा है. आई ऑल्सो फील मैनी ऑफ यूर इन टू लैंग्वेज, यू आर लर्निंग सम न्यू लैंग्वेज. एंड वेन यू लर्न अ न्यू लैंग्वेज तो आपके बात करने का तरीका बदलता है, आपके थोड़े वर्ड्स बदलते हैं, आपका थोड़ा अंदाज बदलता है, तो वो सब होता हुआ नज़र आ रहा है. मैनी ऑफ यू कैन इवन अगेन कम्प्लीटली लाइक कोई नई लैंग्वेज आप सीखो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में, नेक्स्ट सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में. अबाउट योर फाइनेंसेज, अगर आप खुद अर्न करते तो आपके फाइनेंसेज, अगर आप खुद अर्न नहीं करते तो आपके परिवार में जो अर्न करता है ये उनके फाइनेंसेज हैं. सो वी हैव द नाइन ऑफ पेंटिकल्स. ओह माई गुडनेस, ये चीज़ ना पहले भी आ रही है, पहले भी जो हमने रीडिंग्स करी उसमें भी ये चीज़ आ रही थी, अब फिर आ रही है ये नाइन ऑफ पेंटिकल्स वाली बात, कि अगर आप एक स्टूडेंट भी हो ना फिर भी आप अर्न कर सकते हो. आपके पास वो कैपेबिलिटी, आपके पास वो स्किल है, आपके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि जहाँ आप खुद भी अर्न कर सकते हो. इवन इफ़ यू आर अ स्टूडेंट, इवन इफ़ यू आर लर्निंग राइट नाउ, स्टिल यू कैन अर्न मनी. नाइन ऑफ पेंटिकल्स आपको बहुत अच्छी मनी रिलेटेड अपॉर्चुनिटीज़ देगा. हाँ, नाइन ऑफ पेंटिकल्स फाइनेंसिस की बात करें, सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में बहुत अच्छे फाइनेंसिस को शो करता है. आपका अर्निंग बहुत अच्छा है. Like we see this lady wearing a gold necklace, pentacle necklace. She is living a very luxurious life. She is ये क्या एक fluffy सा कुछ jacket है या something, it shows that luxury. Nine of Pentacles itself is a very luxurious card. It shows कि आप अपना money luxurious चीज़ों पर spend कर रहे हो, महंगी चीज़ों पर spend कर रहे हो. It can also be your phone, it can be buying a very fancy blanket, it can be buying some new car, it can be some luxury thing, maybe a luxury bag. Many of you, I feel, are spending money on your beauty related things, jaise facial spas, relaxation ke liye foot massage, हैंड मसाज. सो लाइक यू आर स्पेंडिंग मनी ऑन दैट, यू हैव द मनी. नाइन ऑफ पेंटिकल्स शो करते यू आर अर्निंग वेरी गुड अमाउंट ऑफ मनी, यू आर क्वाइट फॉर्चुनेट टू हैव दिस मनी. और आप इसे अपने ऊपर स्पेंड करते हुए नज़र आ रहे हो, अपने लग्जरी चीज़ों पर स्पेंड करते हुए नज़र आ रहे हो. स्पा टाइम, अगेन मैनीक्योर पेडीक्योर, नया हेयर स्टाइल, हेयर कलर, अपने आप को अपडेट करते हुए नज़र आ रहे. जो हमने यहाँ पर भी बात करी थी व्हील ऑफ फॉर्चून में, कि आपका तौर तरीका, आपका अंदाज, आपके कपड़े ये बदलते हुए नज़र आ रहे हैं. आपके पास मनी बहुत अच्छा आ रहा है, और अगर आप खुद अर्न नहीं करते तो आपके परिवार में जो अर्न करते हैं सडनली उनके पास बहुत अच्छा मनी आ रहा है, और वो अपने ऊपर काफ़ी मनी जो है खर्च कर सकते हैं. एंड अगेन नथिंग इज़ रॉन्ग इन दैट टू. Nine of Pentacles also gives me this message कि आप अपना मनी अपने ऊपर भी स्पेंड करो, एंड देर इज़ वन फ्रेंड जिसके ऊपर या जिसके साथ आप मनी वो स्पेंड करते हो. जैसे इफ़ यू आर गोइंग फॉर अ स्पा और इफ़ यू आर गोइंग फॉर सम ब्यूटी ट्रीटमेंट, योर फ्रेंड इज़ कमिंग विद यू, सो यू हैव अ गुड कंपनी विद दैम. तो ये भी चीज़ नज़र आई. बट नाइन ऑफ पेंटिकल्स शोज वेरी गुड अमाउंट ऑफ मनी, अबंडेंस ऑफ मनी को शो करता है नाइन ऑफ पेंटिकल्स. Being that rich lady or rich man, you are that. तो जो भी आप मनी अर्न करते हो उसका हम डबल ट्रिपल मनी एक्सपेक्ट कर सकते हैं
सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में सम हाफ, ऐसी यहाँ पर इंडिकेशन है. एंड यू सीम टू बी क्वाइट स्किल्ड एट योर वर्क, यू सीम टू बी वेरी स्किल्ड, तभी आपके पास ये मनी आ भी रहा है एंड यू डिजर्व इट. देन आपके पर्सनल लाइफ रिलेशनशिप्स, वी हैव द सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स. ओके, सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स हियर गिव्स मी दिस मैसेज दैट देयर आर गोइंग टू बी सम पीपल हु आर गोइंग टू विजिट यू. और आई फील कि ये लोग जो हैं जो विजिट करेंगे आपको, आपसे मिलेंगे नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में, दे आर द पीपल फ्रॉम योर पास्ट एंड यू मे नॉट हैव सो मेनी गुड मेमोरीज विद दैम. हो सकता है उन लोगों के साथ आपकी लड़ाई हुई हो और अगेन सम हाउ यू आर मीटिंग दैम एंड यू आर शोइंग दैट हैप्पीनेस ऑन योर फेस, बट इंटरनली आप थोड़ा ऐसा महसूस करो कि ये क्यों आए हैं मुझसे मिलने, आई डोंट वांट टू मीट देम. सो ऐसा सिचुएशन भी आई फील इट इज़ गोना हैपन कि जहाँ पर आप उन लोगों से मिलोगे जिनसे आप शायद नहीं मिलना चाहते पर्सनल लाइफ में, उनका उनके साथ आपका एक ऐसा इनकाउंटर होता हुआ नज़र आ रहा है. मे बी वो आपके घर आ रहे हैं, मे बी वो आपके रिलेटिव्स हैं या समवन यू नो अगेन फ्रॉम योर पास्ट जिनके साथ आपका बिटर मेमोरीज है, वो आपसे मिलने आ रहे हैं. यू आर काइंड ऑफ क्वाइट uncomfortable. And we have the star card. It shows that you are still, you know, positive ki shayad ye badal gaya, samay ke saath saath hum badalte hain, to kya pata inme bhi parivartan aaya ho, change aaya ho. So you're also hopeful that you have a good relationship with them, but you're still awkward. The star also shows me ki if you want to be in a relationship, if you want to get married, if you want to be in a relationship, then you may come in contact with someone jo bahut positive, jo bahut happy go lucky kind of person hoga, jo bahut creative hoga, jo bahut artistic hoga, jo music dance mein bahut interest rakhe, jo practical bhi hai but at the same time bahut hopeful bhi hai future ke liye, miracles mein bhi believe karta hai, astrology occult mysticism mein bhi believe karta hai. Ye person ko foreign travels ka bahut zyada shauk hoga, ya ye aapse ek different state ya city mein rehte ho ya different ek foreign country mein rehte ho aur is person ko ghumne firne ka bahut zyada shauk ho sakta hai. Is person ko extravagant cheezon ka bahut shauk hoga, luxurious cheezon ka bahut zyada shauk होगा, नेम ब्रांड क्लोथ्स, नेम ब्रांड वॉचेस ये पहनते होंगे और इनको इन चीज़ों को कलेक्ट करने का भी शौक होगा. तो ऐसे पर्सन को आप अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो इन द नेक्स्ट सिक्स मंथ्स, इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. अगर आप एक रिलेशनशिप में नहीं हो, रोमांटिक रिलेशनशिप में नहीं हो, तो ऐसे पर्सन को आप अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो. इफ यू आर ऑलरेडी इन अ रोमांटिक रिलेशनशिप, इफ यू आर ऑलरेडी मैरिड, तो ये स्टार कार्ड यहाँ पर ये शो करता है कि आप अपनी मैरिड लाइफ में, आप अपने रोमांटिक रिलेशनशिप में बहुत बैलेंस्ड, पीसफुल और क्रिएटिव और हैप्पी महसूस करोगे. और आपके जो पार्टनर हैं, आप और आपके पार्टनर कुछ नई चीज़ें कर रहे हो इन योर रिलेशनशिप, यू आर टेकिंग योर रिलेशनशिप टू द नेक्स्ट लेवल, यू गाइज आर बीइंग एक्सट्रीमली क्रिएटिव टुगेदर. और आई फील मैनी यू गाइज आर ट्रैवलिंग विद योर पार्टनर, डिस्टेंट फार अवे प्लेसेस पर आप ट्रैवल करते हुए नजर आ रहे हो, जो आपका ड्रीम वेकेशन है ना कि भाई मैंने तो यहाँ जाना है, ये मेरा वेकेशन, तो वो वहाँ पर आप जा पा रहे हो. कुछ आप ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हो जो आप सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब पे जो लोग व्लॉग्स बनाते हैं, तो वो जो एक्टिविटीज़ करते हैं, वो अब एक्टिविटीज़ आप अपने पार्टनर के साथ कर पा रहे हो. सो यू आर एंजॉयिंग योर टाइम विद योर पार्टनर, यू आर हैप्पी, यू आर सैटिस्फाइड, यू आर होपफुल फॉर अ बेटर फ्यूचर विद योर पार्टनर. तो अगर आपका कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा था, वो सॉर्ट होता हुआ नज़र आ रहा है, चीज़ें बेटर होती हुई नज़र आ रही है आपके रिलेशनशिप या मैरिज में. अगर आप एक लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में थे, तो फाइनली यू गाइस कैन कम टुगेदर, कैन बी टुगेदर. जैसे ये कार्ड, स्टार कार्ड में अनएक्सपेक्टेड वाले कार्ड के बिल्कुल ऊपर रख रही हूँ. हेयर एज वेल वी सी कि एक पर्सन दूसरे पर्सन का सहारा लेकर खड़ा है. सो आई सी दैट यू टू आर टुगेदर, देयर इज दिस क्लोजनेस बिटवीन यू टू. सो दिस इज व्हाट आई एम गेटिंग अबाउट योर फैमिली, सिबलिंग्स, फैमिली लाइफ. तो उसके बारे में अगर हम बात करें, तो अगेन सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स और स्टार कार्ड वही है कि रिलेटिव्स या समवन फ्रॉम योर पास्ट इज कमिंग बैक एंड यू आर काइंड ऑफ अनकंफर्टेबल विद दैट. बट विद योर इमीडिएट फैमिली, यानी आपके पेरेंट्स, आपके अगर सिबलिंग्स हैं, तो उनके साथ यहाँ पर रिलेशनशिप अगेन अच्छा नज़र आ रहा है. एंड आई फील दैट मैनी ऑफ यू आर गोना रीविजिट योर पास, मतलब आप अपना एल्बम निकालो, फोटो एल्बम, इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024 आप फोटो एल्बम निकालो, आपके पेरेंट्स या आपके सिबलिंग सडनली फोटो एल्बम लेकर बैठे एंड यू आर रीविजिटिंग योर पास्ट.
So I see these kind of things. Then about your health, physical and mental health, I see the Eight of Swords. अगेन एट ऑफ स्वॉर्ड्स यहाँ विक्टिम मेंटालिटी को शो करता है. एट ऑफ स्वॉर्ड्स यहाँ पर जैसे इल्ज़ामात लगने इल्ज़ामात होते हैं ना, मतलब आप पे इल्ज़ाम लग रहा है कि ओ यू डिड दिस, ओ यू डिड दैट, या फिर ये इल्ज़ाम आप खुद ही लगा रहे हो अपने ऊपर, मेरे को ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे ऐसा व्यवहार, मेरे को ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए था, मैं बहुत गिल्टी कॉन्शियस हूँ, लाइक दीज काइंड ऑफ थॉट्स आर देयर. एंड दैट्स वाई अगेन ये जो फर्स्ट कार्ड इट्सेल्फ, ये जो आया था रिसाइकल वाला, रिकवरी वाला, आई फील कि यू आर रिकवरिंग फ्रॉम समथिंग. देर इज़ दिस हर्ट, इमोशनल हर्ट और मे बी फिजिकल हर्ट, जिससे आप अपने आप को रिकवर करोगे सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में. एट ऑफ स्वॉर्ड्स अगेन एक हर्ट को, कन्फ्यूजन को शो करता है, बंधा हुआ फील करना इसको शो करता है. सो आई फील आप अपनी मेंटल और फिजिकल हेल्थ को बेटर करने में लगोगे, आपका टाइम जाएगा, आपका एनर्जी जाएगा इस चीज़ पर. एंड यू ऑल्सो रियलाइज कि अगर मेरा फिजिकल हेल्थ ठीक नहीं है, मेरे को ये दवाइयाँ खानी पड़ती है और मैं इन दवाइयों पर डिपेंडेंट हूँ, मुझे इनको छोड़ना है, मुझे कुछ एडिक्शंस छोड़नी है, तो इन चीज़ों पर आपका फोकस है, ये आप एडिक्शंस छोड़ते हुए नज़र आ रहे हो. और अगर आप किन्हीं चीज़ों के बारे में बहुत गिल्टी कॉन्शियस थे, फाइनली वो गिल्टी कॉन्शियसनेस यहाँ पर ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. आई फील कि आप बहुत इंटरनल वर्क कर रहे हो, बहुत ज़्यादा अपने आप पर वर्क कर रहे हो, अपने आप की मेंटल और फिजिकल हेल्थ को बेटर बनाने की कोशिश कर रहे हो. आई फील मैनी ऑफ यू कैन इवन बाय एन एयर प्योरीफायर इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. एयर प्योरीफायर या फिर आप घर में कमरे के अंदर प्लांट्स रखो, लाइक स्नेक प्लांट. लाइक स्नेक प्लांट इज़ अ प्लांट जो कि रात को भी आएगा, ऑक्सीजन देता है. सो लाइक यू गाइज आर मेकिंग चेंजेस इन योर लाइफ, इन योर लाइफ स्टाइल, अपने कमरे में भी, जहाँ पर आप अपनी लाइफ को बेटर बनाओ, अपनी लाइफ की क्वालिटी को बेटर बनाओ. जो आप सीजनल एलर्जी से डील करते हो या आप किन्हीं हेल्थ इश्यूज से डील करते हो और वो लाइफ स्टाइल डिजीजेज हैं, है ना, खांसी जुकाम हो जाना या एलर्जीज हो जाना, लाइक दीज थिंग्स, ये अगेन दीज आर नॉर्मल थिंग्स, दीज आर लाइफ स्टाइल डिजीजेज, बट अगर बार बार हो तो कितना लाइफ को ख़राब करती हैं ये चीज़ें. तो आप अपने ऊपर, अपनी इम्यूनिटी के ऊपर काफ़ी वर्क कर रहे हो, अपने इमोशनल इम्यूनिटी के ऊपर भी बहुत वर्क कर रहे हो कि दूसरा, कि दूसरे के इमोशंस मेरे ऊपर ना हावी हों, दूसरे का कहा मुझ पर हावी ना हो, मेरे मेंटल हेल्थ पर हावी ना हो, और कोई अगर यू नो जैसे चेंजेस होते हैं इन्वायरमेंट में तो उसकी वजह से मेरा बॉडी सफ़र ना करे. तो आप अपना फिजिकल इम्यूनिटी पर भी वर्क करते हुए नज़र आ रहे हो. एंड आई फील विद द एड ऑफ स्वॉर्ड्स यू कैन बी क्लूलेस that how can I make my life better. तो इस वजह से फिर आप गूगल करो या यूट्यूब पर वीडियोस देखो कि कैसे मैं अपनी लाइफ को बेटर बना सकती हूँ. सो गेटिंग मोर इन्फॉर्मेशन, बींग मोर इन्फॉर्म्ड कि अरे भाई अगर मैं ये सॉल्ट, जैसे मेरे हर चीज़ हर खाने में यूज़ होता है सॉल्ट, तो मेरे को ऑर्गेनिक सॉल्ट यूज़ करना चाहिए, मेरे को रॉक सॉल्ट यूज़ करना चाहिए. अगर मैं ये आटा खाता हूँ तो अच्छा आटा खाना चाहिए. मैं तीन बार रोटी खाता हूँ तो मैं अच्छी रोटी खाना चाहता हूँ, न्यूट्रिशन वाला खाना खाना चाहता हूँ, तो ऑर्गेनिक चीज़ें मेरे को बाय करनी चाहिए. सडनली हेल्थ कॉन्शियस, आप सडनली लेबल्स पढ़ना शुरू कर दो जो आप खा रहे हो. अरे इसमें पाम ऑयल है, ओ पाम ऑयल इज़ अ बिग नो. सो लाइक यू आर बीइंग वेरी पर्टिकुलर अबाउट वॉट इज़ गोइंग इन साइड योर बॉडी एंड वॉट इज़ वॉट काइंड ऑफ कॉन्टेंट यू आर कंज्यूमिंग. बहुत बहुत आप पर्टिकुलर हो और काफ़ी कुछ आप नैरो डाउन करते हो, मतलब देखते हो कि क्या चीज़ आपके लिए अच्छी है, क्या चीज़ अच्छी नहीं है. जो अच्छी है उसको आप रखते हो, जो नहीं अच्छी है आप उसको अपनी लाइफ से हटा देते हो, सिंपल एज दैट. अगर आपको चिप्स खाना बहुत पसंद है एंड यू रियलाइज कि अरे इसमें पाम ऑयल है, तो यू हैव स्टॉप्ड ईटिंग दोज चिप्स. Maybe you're making you're making chips at home because they are more healthier. So, अब ऐसे ऐसे छोटे कई सारे changes अपनी life में करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिससे आपकी physical और mental health अच्छी होती हुई नज़र आ रही है. You're gaining more information about what kind of food I need to eat, और क्या toxic relationships है, क्या toxic traits है, क्या red flags है, इसके बारे में भी आप information लेते हुए नज़र आ रहे हो. तो this is how the second half of 2024 is going to be like. Alright. So yeah, that was it. This was the reading. Do let me know how this reading resonates with you. Astrologically, agar hum dekhe, the sign of Aries I see. And the sign of Virgo. Because Virgo is about detail orientation, funneling down the things, narrowing things, making it more perfect, and making it more tailored to your needs. Or
Libra sign as well. Libra is about other people. Or Scorpio, because there is change, there is definite change and transformation happening. Or I see Aquarius sign as well. It seems to be prominent. So Aries mein Ashwini, Bharani, Kritika, phir I see ke वर्गों में उत्तरा फल्गुनी हस्ता चित्रा चित्रा स्पिल करता है. लीब्रा में स्वाति विशाखा विशाखा स्पिल करता है. स्कॉर्पियो में अनुराधा ज्येष्ठा. फिर एक्वेरियस में वी हैव द नक्षत्र ऑफ धनिष्ठा सतभिशाख एंड पूर्वा भद्रपदा. इवन पाइसी साइन सीम्स टू बी प्रोमिनेंट क्योंकि स्टार कार्ड पाइसीज का सिम्बॉलिज्म है. पाइसीज को रिप्रेजेंट करता है स्टार कार्ड. सो पाइसीज में पूर्व भद्रपदा उत्तर भद्रपदा एंड रेवती. तो ये साइंस ये नक्षत्र इसमें आपके सन मून राइजिंग आत्माकार का सेनेट लॉर्ड या फिर कोई और प्लैनेट जरूर प्लेस्ड होंगे इन द मेन बर्थ हॉरोस्कोप या फिर D12 चार्ट या फिर D9 नवांश चार्ट में. सो दैट वाज इट. दिस वाज द रीडिंग. डू लेट मी नो हाउ दिस रीडिंग रेजोनेट्स विद यू इमोशनली साइकोलॉजिकली एस्ट्रोलॉजिकली. Do write angel blessing in the comment section below. Do like this video reading, and for more such readings please subscribe to this channel. And if you're interested in personal reading, I do astro tarot reading and nakshatra kundli reading. You can book yourself a reading from a website. The link to my website is in the description box below. If you're interested in these bracelets, these are handmade cleansed energized by me. You can get these bracelets on the website itself. Right now wearing the citrine, wearing amethyst and the pink tiger eye. So you can buy them for yourself or for your loved once, and I shall see you in the next reading. Pile number one. Tab tak ke liye be positive, stay happy. Hello pile number two. So this is your reading. You chose this pile because aapka birthday rajasic signs wale seasons mein se kisi ek season mein aata hai. So let's get started with your reading. Second half of 2024 yani July se lekar December 2024 tak aapke liye kya predictions hai, aapke liye kya messages hai, what is happening in your life, how life is treating you in the second half of 2024, what is happening, what are you doing. Are you doing in the second half of 2024? So we have well-being. So ye message na pile number one mein bhi tha. I guess we are on the same frequency. I feel this. We are on the same frequency. Pehla card pile number one mein, it was about recovery. Aur yahan par bhi well-being hai. Like we are almost, you know, on the same frequency. We are the drops of the same ocean. तो अगर एक drop कहे ocean की दूसरी drop से कि मैं तुमसे अलग हूँ. No. So well-being here gives me this message that yes, you guys are taking care of yourself. You are spending time with yourself. आपको काफ़ी सारा एक alone time मिलने वाला है. I don't see that you guys are being part of some big group. हो सकता है प्रोफेशनल लाइफ में, बट आई सी कि पर्सनल लाइफ की जब बात आती है आप बहुत सारा समय अकेले बिताते हो. एंड यू लाइक इट. यू लाइक दैट मी टाइम क्योंकि उसके अंदर यू टेक केयर ऑफ योर मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ. यू हैव टाइम जहाँ पर आप योगा मेडिटेशन प्राणायाम कुछ ना कुछ अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ के लिए करते हो. आई फील दैट यू गाइज आर ऑल्सो मूविंग टूवर्ड्स म्यूज़िक और डांस. म्यूज़िक का ज़्यादा इंक्लिनेशन यहाँ नज़र आ रहा है. लाइक मे बी आप बहुत रियाज करते हो, सारे गामा पा आप बहुत करते हो जिससे आपका ब्रीदिंग भी अच्छा हो जाता है. मतलब म्यूज़िक की तरफ आप बहुत जा रहे हो, स्पेशली क्लासिकल म्यूज़िक. आई फील यू आर गोइंग यू आर गेटिंग अट्रैक्टेड टू इट मोर देन सेकेंड हाफ ऑफ 2024. एंड अगेन आपका वेलबींग पर, अपने फिटनेस पर, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ पर आपका काफ़ी ध्यान है. आप उसके लिए कुछ ना कुछ चीज़ें करते हो. आई सी दिस. एंड वी हैव स्पिरिट गाइड. सो दिस स्पिरिट गाइड अगेन गिव्स मी दिस मैसेज दैट यू आर डूइंग सम इंटरनल वर्क. यू हैव अनलॉक्ड अ गुरु इन योर ओन सेल्फ. यू आर मेकिंग योर इमोशनल इम्यूनिटी मोर स्ट्रांग कि भाई दूसरे का प्रभाव मेरे पर ना आए, दूसरा जो भी कह रहा है उसका प्रभाव मेरे ऊपर ना है. अगर दूसरा गुस्सा कर रहा है ना, दूसरा बुरा भला बोल रहा है ना, अगर हमें कोई कूड़ा दे कचरा दे तो क्या हम उसको संभाल कर अलमारी में रख लेंगे? ऐसा नहीं करेंगे ना, हम उसको उधर ही बाहर फेंक देंगे. उसी तरह अगर कोई ऐसा गार्बेज टाइप बात है तो आप उसको अपने दिल पर बिठा कर, अपने चित्त पर बिठा कर नहीं रखते, मन में बिठा कर नहीं रखते, आप उसको बाहर निकाल देते. उसके
कुछ नेगेटिव कहने से आप वो नेगेटिव बन नहीं जाते, यू रियलाइज इट. सो आप अपनी इमोशनल इम्यूनिटी को स्ट्रांग करो, एंड अगेन आई फील अपनी फिजिकल इम्यूनिटी को भी स्ट्रांग करो. आई फील कि आप काफ़ी सारी चीज़ें नैरो डाउन करो, यानी कि भाई मैं क्या खा पी रहा हूँ आजकल, क्या मेरे खाने में जाता है, किस तरह का ऑयल मेरे खाने में पड़ता है, मैं चिप्स खाने का बहुत शौकीन हूँ तो क्या मेरे चिप्स में पाम ऑयल है, ओ माई गॉश इट डज हैव पाम ऑयल, ओके आई विल नॉट ईट दोज चिप्स, आई विल ट्राई टू मेक माई ओन चिप्स एट होम, बट मैं ये पैकेज्ड फूड नहीं खाऊंगा या खाऊंगी. अच्छा इसमें शुगर का कॉन्टेंट बहुत ज़्यादा है, नहीं आई विल नॉट ईट शुगर. सो बहुत यू नो आप अपनी लेबल्स बहुत पढ़ रहे हो, जो भी आप चीज़ खरीदते हो आप लेबल्स पढ़ते हो कि इसमें क्या क्या इन्ग्रीडियंट है, यू गूगल दोज इन्ग्रीडियंट कि भाई क्या ये अच्छे इन्ग्रीडियंट है या नहीं. सो बहुत सारी इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप सोशल मीडिया से, आप अपने यूट्यूब से, आप अपने गूगल से लेते हो. अगेन वेल बींग, आप अपने फिजिकल हेल्थ और मेंटल हेल्थ पर पूरा फोकस कर रहे हो इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. तो जो भी आप खाते हो या जो भी आप कॉन्टेंट कंज्यूम करते हो इंटरनेट पर, किस तरह का कंटेंट है वो, क्या वो पॉजिटिव है, क्या वो नेगेटिव है, कैसा है वो कंटेंट. अगर वो अच्छा कंटेंट है तो आप उसको कंटिन्यू करते हो, अगर अच्छा कंटेंट आपको नहीं लगता, बुरा लगता है कंटेंट आपको, तो आप उसे डिसकंटिन्यू करते हो. तो आप अपने यू नो एक अच्छा ज़िंदगी जीना चाहते हो, लंबी ज़िंदगी जीना चाहते हो, इस वजह से उसके लिए आप एफर्ट डालते हो, अभी ही नज़र आ रहे हो, आप अपनी फिजिकल और मेंटल वेलबींग पर फोकस कर रहे हो. देन वी हैव स्ट्रेंथ. My goodness, this strength card here shows pile number 2 that you are becoming extremely powerful. You are becoming this person who is fearless. I feel ki physical health bahut acha hai, mental clarity hai, apne upar bharosa bahut zyada hai, and you are shining like the sun. You are also gonna get leadership positions in the second half of 2024. Leader ek hai, king ek hai. दो नहीं होते. सो आई फील दैट जैसे किंग को ना अकेले रहना पड़ता है, उसको ग्रुप को गाइड करना पड़ता है, लीडर को अकेले रहना पड़ता है और ज़्यादा हार्डवर्क करना पड़ता है, अपने साथ स्ट्रिक्ट रहना पड़ता है, तभी वो दूसरों को कंट्रोल कर सकता है, दूसरों को राइट गाइड कर सकता है. जब वो अगर खुद ही वो भोग विलास में फंस जाए, अगर वो खुद ही जो है अपने ऊपर कंट्रोल ना रख पाए, अपनी टेम्पटेशंस को कंट्रोल ना कर पाए, तो फिर वो लीडर क्या, वो लीडर कंट्रोल नहीं कर पाएगा सिचुएशंस को, चीज़ों को, लोगों को भी नहीं सही रास्ता दिखा पाएगा. सो हेयर ऐसी कि आपके ऊपर, आपके अंदर बहुत सेल्फ कंट्रोल है. छोटा सा एग्जांपल ही सही कि भाई हमें ना कोई चीज़ खाने में बहुत अच्छी लगती है, जीभ का टेस्ट बहुत बड़ी बात है. सो आपने अपने जीभ के टेस्ट को ही कंट्रोल कर लिया कि अच्छा ये मेरे को टेस्टी तो लगता है खाना, बट इट्स नॉट गुड फॉर मी, फॉर माई बॉडी, फॉर लॉन्ग टर्म इट्स नॉट गुड. तो आप उसको कंट्रोल करते हो, उस क्रेविंग को. तो जो सेंस ऑफ कंट्रोल है आप इसका प्रैक्टिस करते हो. जैसे अगर आप दौड़ रहे हो, यू आर रनिंग, लेट्स से आपको 5 मिनट कंटिन्यूस दौड़ना है, वैसे 30 सेकंड्स में ही सांस फूलने लगती है, तो 30 सेकंड के बाद जैसे वो फूलने लगती है सांस, तो आप अपने माइंड, आप अपनी बॉडी को ये कमांड देते हो, आपका माइंड कमांड देता है, नहीं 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 हम रुकेंगे नहीं, हम थोड़ा धीरे दौड़ लेंगे पर हम दौड़ेंगे. थोड़ा धीरे दौड़ने लगते हो, कुछ टाइम बाद आपका ब्रीदिंग थोड़ा सेट होने लग जाता है, फिर आप कहते हो बोर हो गया तो अब हम थोड़ा तेज़ दौड़ते हैं, तेज़ दौड़ने लगे फिर सांस फूलने लगी, एंड देन यू कमांड योर बॉडी दैट हे हम दौड़ते हैं, हम रुकेंगे नहीं. ऐसे करते करते आपने 5 मिनट दौड़ लिया, ऐसे करते करते आपने कम से कम 1 किलोमीटर तो दौड़ लिया. सो What I want to say is that you have command on yourself. है ना, आप अपने आपके माइंड को, अपनी बॉडी को ट्रेन करते हो कि आपका बॉडी आपके माइंड की सुने, आपके मन, आपका मन आपके अकॉर्डिंग चले, ना कि आप अपने मन के अकॉर्डिंग चलो. तो आप अपने आप को कंट्रोल करते हो, एक सेंस ऑफ कंट्रोल आपके पास होगा, आप अपने आप को नहीं छोड़ते, यानी आप अपने आपके लिए बहुत स्ट्रिक्ट हो, तो आप देख, आपको ये चीज़ दिखेगी, आपके सामने लीडरशिप पोजीशन आएंगी, आपको दूसरे लोग लीडर बनाना चाहेंगे, बिकॉज दिस सी यू लिविंग अ वेरी डिसिप्लिंड लाइफ, दिस सी यू बीइंग हार्ड ऑन योर सेल्फ, दिस सी यू थ्राइविंग. सो कुछ तो आप में ऐसा होगा तभी वो आपको अपना लीडर बनाना चाहते हैं. सो यू बिकम स्ट्रेंथ फॉर अदर पीपल एज, लाइक यू गिव स्ट्रेंथ टू अदर पीपल, प्लस अदर पीपल लाइक टू बी इन योर वर्क अंडर योर लीडरशिप. दूसरे लोग चाहते भी है कि आप उनके लीडर बनो. दिस इज़ व्हाट आई एम गेटिंग फॉर यू द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. यू आर डूइंग दिस. एंड वी हैव द डेथ कार्ड, वी हैव द शिवलिंग हेयर एज वेल.
सो डेथ हेयर शोज द डेथ ऑफ ओल्ड सेल्फ. आई रियली फील कि एक न्यू वर्जन आपका निकल कर आ रहा है और ये जो नया वर्जन है इट्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम योर ओल्ड वन. आप एक बेटर वर्जन अपने लाइफ अपने आप के बनते हुए नजर आ रहे हो और आई फील कि देर इज लॉट ऑफ विजडम कमिंग इन एज वेल. आप बहुत सारा नॉलेज गेन कर रहे हो. हेयर एज वेल वी हैव द स्पिरिट गाइड, हेयर एज वेल वी हैव द शिवलिंग. सो आई सी दैट यू गाइज आर बिकमिंग वेरी वाइज, फुल ऑफ विजडम, फिलोसफिकल इन नेचर. प्लस आपके अंदर ये भी है, जैसे ओसा, एक एग्रेशन, ये भी चीज़ आपके अंदर काफ़ी नज़र आ रही है इन द नेक्स्ट सिक्स मंथ्स, इन फ्रॉम जुलाई टू दिसंबर. एक अग्रेशन नज़र आ रही है, एक एग्रेसिव नेचर यहाँ पर नज़र आ रही है, एक हंगर फॉर बेटर फ्यूचर ये नज़र आ रहा है कि मेरे को अपनी लाइफ को बेटर बनाना है और उसके लिए मैं एफर्ट डाल रहा हूँ या डाल रही हूँ. आप एफर्ट काफ़ी करते हो नज़र आ रहे हो. आपने अपनी लाइफ को कम्प्लीट 360 डिग्री चेंज करा है. You have turned your life around. And we have energy. So here as well we see, जैसे यहाँ ये जो circle है अंदर, ये circle से सारे ये lines connected है. So I feel आपका network circle यहाँ पर बहुत strong बनता हुआ नज़र आएगा आपको. आप बहुत सारे लोगों को, आपकी बहुत सारे लोगों से जान पहचान होगी. आप again ऐसा हो सकता है social media पर बहुत ज़्यादा active हो जाओ. आप खुद एक सोशल मीडिया कंटेंट क्रिएटर हो सकते हो, इंस्टाग्राम या यूट्यूब पर हो सकते हो और बहुत सारे लोग आपसे जुड़ते हैं. ऐसी बहुत सारे फॉलोअर्स या सब्सक्राइबर्स आपके बढ़ते हैं, बहुत सारे लोग आपको देखते हैं. तो आप बहुत सारे लोगों से, वर्ल्ड से कनेक्टेड हो और आप वर्ल्ड की पॉजिटिव एनर्जी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हो, है ना. एनर्जीज तो बहुत सारी है यूनिवर्स में, है ना, बट यू आर अट्रैक्टिंग द पॉजिटिव वंस हियर विच गिव्स यू एनर्जी, विच गिव्स यू मोटिवेशन, विच कीप्स यू मोटिवेटेड. And I feel, of course, with the energy card, ये आपका yes, आपका stamina increase हो रहा है. Work का stamina, आपके physical activity, यानी running का या कहीं sports का stamina है, वो बढ़ रहा है. Many of you can even join some sports, can go for badminton classes or can go for football, volleyball. मतलब अपनी fitness पर आपका focus है. चाहे आप gym भी join कर सकते हो, but कोई fitness कर रहे हो, मतलब fitness related कोई काम कर रहे हो, चाहे वो यू नो कोई गेम खेलना है या फिर लिटरली जिम जाना है या योगा क्लास जाना है, बट फिटनेस के लिए आप कुछ कर रहे हो जिससे आप बहुत एनर्जेटिक फील करते हो, मोटिवेटेड फील करते हो, इन कंट्रोल फील करते हो, डिसिप्लिन्ड फील करते हो. तो ऐसा ऐसा आप करते हुए नज़र आ रहे हो इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. यू हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ एनर्जी विद इन यू जो कि आप अच्छी चीज़ों में यूज़ करते हो. यहाँ पर हम कुछ स्पेसिफिक कार्ड्स पुल करते हैं आपके करियर के बारे में, फाइनेंसेस के बारे में, आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में और फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ के बारे में. सो करियर में, जिस भी स्टेज ऑफ लाइफ पर आप हो, जॉब में, बिजनेस में, एजुकेशन में, जिस भी स्टेज ऑफ लाइफ पर आप हो, आपके लिए क्या प्रिडिक्शन है सेकेंड हाफ ऑफ 2024 के लिए, जुलाई से लेकर दिसंबर के लिए, क्या आप कर रहे हो, what is happening in your career. So I see three of cups, I see celebration, I see that you are doing some group project और वो भी उन लोगों के साथ जो आपको बहुत सपोर्ट करते हैं और इन लोगों ने ही आपको इनफैक्ट वो लीडर बनाया अपने ग्रुप का. सो आई सी यू डूइंग लॉट ऑफ ग्रुप प्रोजेक्ट्स एंड यू आर द लीडर ऑफ दैट ग्रुप. सो यू आर कमांडिंग कि ऐसे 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 ऐसा करना है एंड पीपल लाइक योर लीडरशिप क्वालिटीज, दे ट्रस्ट यू कि हाँ आप जो उनको काम दे रहे हो या गाइड कर रहे हो उससे बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा. तो लोग आप पर यहाँ पर ट्रस्ट करते हैं, आपके आइडियाज़ को सुनते हैं, बहुत सिंसेयरली सुनते हैं, जिसकी वजह से आपको कोई विक्ट्री भी मिल सकती है अपने करियर में. बट ये अकेला नहीं काम, मतलब अकेले का नहीं है ये काम, आप ग्रुप में काम करते हो नज़र आ रहे हो. और ये भी आपके लिए गाइडेंस है पाइल नंबर टू. आप ये मत सोचो कि सिर्फ मेरी मेरी तरक्की हो और आगे ना बढ़े, ऐसा नहीं सोचो. आप ये सोचो कि सभी की तरक्की हो, सभी ज़िंदगी में आगे बढ़े, सभी वो चीज़ें अचीव कर पाएँ जो वो करना चाहते हैं. क्योंकि जब आप इस तरह का माइंडसेट रखते हो ना, तो आप एक पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी में ज़्यादा आते हो और लोग आपसे कम्पीट नहीं करेंगे, लोग आपसे चीज़ें शेयर करेंगे और वो भी ग्रो कर पाएंगे, आप भी ग्रो कर पाओगे. सो इस तरह का माइंडसेट रखो, सिर्फ मेरा ही मेरा भला हो इस तरह का मत रखो माइंडसेट. और वैसे थ्री ऑफ कप्स यहाँ यही शो कर रहा है कि आप सभी को साथ लेकर चल रहे हो,
सभी को साथ लेकर चल रहे हो, सभी का विकास यहाँ पर हो रहा है, सभी बढ़ रहे हैं लाइफ में, आगे ग्रो कर रहे हैं, ग्रोथ यहाँ पर करियर में होती हुई नज़र आ रही है। इफ़ यू आर इन जॉब्स तो अगेन आप जॉब में ग्रुप लीडर बन जाओ, ग्रुप प्रोजेक्ट करो तो उस प्रोजेक्ट हेड बन जाओ, दैट इज़ हैपनिंग। अगर आप बिजनेस में हो तो बिजनेस में आप एक नई टीम हायर कर सकते हो, और ऐसी ये टीम वो होगी जो आपको एक उनसे शायद पास्ट लाइफ कनेक्शन फील हो या आपको उनसे बड़ा अपनापन फील होगा, ऐसे लोगों को आप हायर कर सकते हो। आपके कुछ ऐसे क्लाइंट्स होंगे जो आप जैसा बिलीफ सिस्टम रखेंगे या आप जैसे आइडियाज़ रखेंगे और आपके आइडियाज़ की वो बहुत तारीफ करेंगे और आपके आइडियाज़ को वो बहुत एक्सेप्ट करेंगे, ऐसे क्लाइंट्स से आप डील कर सकते हो। अगर आप एजुकेशन में हो तो एजुकेशन में अगेन कोई आप ग्रुप प्रोजेक्ट कर सकते हो। एजुकेशन में आप समहाउ लोग आप अपने टीचर्स अपने प्रोफेसर्स की नज़रों में आओ, क्योंकि एज अ ग्रुप, अगेन एज अ ग्रुप लीडर, एज ए लाइक यू गेट द यू गेट टू बी द मॉनिटर ऑफ योर क्लास और यू गेट टू बी द प्रेजिडेंट ऑफ योर ऑफ योर स्कूल ग्रुप और कॉलेज ग्रुप, तो कुछ ऐसा पोजिशन भी आपको मिल सकता है। सो दिस इज हैपनिंग इन द करियर, बट ग्रुप में आप काम करते हो नजर आ रहे हो करियर में। एंड आई फील देर इज दिस डिफरेंस, स्ट्रेट अवे डिफरेंस इन योर पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ। जैसे पर्सनल लाइफ में आप बहुत सारा अलोन टाइम स्पेंड करते हो, अकेले टाइम स्पेंड करते हो, जो आपको रिजुविनेट करवाता है, जो आपको अच्छा महसूस कराता है, डाउन टू अर्थ महसूस कराता है, स्पेंड टाइम विद गॉड। बट इन योर प्रोफेशनल लाइफ यू आर सराउंडेड विद पीपल। फिर यहाँ पर आपके फाइनेंसिस के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, आप अगर खुद अर्न करते हो तो ये आपकी अर्निंग, अगर आप खुद अर्न नहीं करते तो आपके परिवार में जो अर्न करते हैं उनकी अर्निंग, उनके फाइनेंसिस के बारे में शो करा। तो क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स गिव्स मी दिस मैसेज, फाइल नंबर 2, दैट यू गाइज आर अर्निंग वेल बट यू गाइज आर सेविंग हार्ड। यानी आप मनी स्पेंड नहीं कर रहे हो, मनी सेव करते हुए नजर आ रहे हो, बिकॉज यू वॉन्ट टू बाय समथिंग बिग। मे बी आप एक घर खरीदना चाहते हो, मे बी आप गाड़ी खरीदना चाहते हो, बड़ी चीज़ खरीदना चाहते हो, तो उसके लिए आप सेव कर रहे हो मनी। आप चीजें खरीद नहीं रहे हो जो आपके यू नो खर्चे होते हैं, आप उनको भी इनफैक्ट थोड़ा मिनिमाइज कर रहे हो, कम कर रहे हो, सो दैट आपकी सेविंग्स इंक्रीज हो और आप कोई वो बड़ी चीज खरीद पाओ। इट कैन अगेन बी अ होम, कार, और मे बी सम अदर थिंग फॉर द होम, बट ये महंगी चीज है जिसके लिए आप बहुत सेव कर रहे हो मनी। और आई फील कि इसकी वजह से ना आपने अपने जब बाहर खाना खाने जाते हो इस चीज़ को भी कम कर दिया, क्योंकि आप उस पर्टिकुलर महंगी चीज़ के लिए ना मनी सेव करना चाहते हो, तो सेविंग्स पर बहुत बहुत ज़्यादा फोकस है। आप ये भी देख रहे हो कि कहाँ मेरे ऐसे ही खर्चे हो जाते हैं, मतलब ऐसे ही चले जाता है पैसे, तो आप उसको भी सेव करने में लगे हो। सेविंग सेविंग सेविंग, ये नेक्स्ट 6 months का मंत्र नज़र आ रहा है आपके लिए। सो मनी इज़ कमिंग, डेफिनेटली इट्स कमिंग, गुड अमाउंट ऑफ मनी इज़ कमिंग इन। और आपने कैलकुलेट भी कर लिया है कि अगर ना मैं ऐसे मनी सेव कर लूँ इतने महीनों में, फिर मेरे पास इतना मनी हो जाएगा, फिर मैं ये चीज़ खरीद सकती हूँ। तो ऐसा ऐसा आप करते हो नज़र आ रहे हो। Then about your personal life, about your love relationship, romance या family के बारे में, कुछ personal life के बारे में information. Okay, we have the 10 of cups. 10 of cups shows family time. It shows spending time with family. It shows quality time with the family, the people you love. उनके साथ आप quality time spend करते हुए नजर आ रहे हैं। Feel you may go for a vacation with your family in the second half of 2024. अगर आप already एक romantic relationship में हो या married हो, then you can again travel with your partner. You're having good time with them. You're satisfied with them. वो आपसे बहुत satisfied नज़र आ रहे हैं। आप लोगों के बीच वो closeness नज़र आ रही है जो होनी चाहिए। आप लोगों के बीच ऐसे कोई secret नहीं नज़र आ रहा। You're becoming the ideal couple for others. You're becoming a ideal couple, मतलब आइडियल कपल हो और दूसरों को इंस्पायर करते हो या लोगों की नज़रों के सामने आते हो एज अ गुड कपल। लोग आपका एग्जांपल दे सकते हैं कि ये भी तो कपल है जो अच्छे से रहता है, इनका तो लड़ाई झगड़ा होता है हमने देखा नहीं, दे आर सच अ नाइस कपल। सो ऐसा आपका सोसाइटी में एक आप सोसाइटी मतलब आपको इस तरह से देखती है, यू गाइज आर वेरी यू नो
good couple. You guys don't fight. You guys are very caring towards each other. You guys seems to be emotionally on the same page with each other. You guys seems to be extremely close to each other. तो ऐसा आपका सोसाइटी में नज़र आ रहा है, मतलब लोग सोसाइटी के आपके बारे में ये सोचते हैं. If you're not in a relationship, if you want to get in a romantic relationship, तो आप एक family person को अपनी तरफ attract करते हो और इस person की family chaotic होगी. Yes, the family will be chaotic. Chaotic in the sense कि ऐसे नहीं कि हर time लड़ाई झगड़ा चलता है, ऐसा नहीं. Chaos का मतलब होता है कि कुछ ना कुछ activity चलते रहना घर में पूरा दिन ही. Maybe they have quite a lot of people एट देयर होम, एट देयर प्लेस. मे बी ए पर्सन जॉइंट फैमिली में रहते हो और जॉइंट फैमिली में रहते हो तो कुछ ना कुछ चलता रहता है घर में. ओ अभी इस बच्चे का जो है बर्थडे आने वाला है, या मे बी इस कपल का एनिवर्सरी आने वाला है, अभी ये चीज़ चल रही है, या इस पर्सन के एग्जाम्स चल रहे हैं, है ना. कुछ ना कुछ ऐसा चलता रहता है. खाने बैठ रहे तो खाना, इट्स लाइक अ फीस्ट. बहुत सारे खाने की डिशेज हैं, चीज़ें हैं, सारे बैठ कर खाना खा रहे हैं, सारे बात करें तो शांति वाला तो माहौल हो नहीं सकता जहाँ 10 लोग होंगे. तो कुछ ना कुछ बात तो होती है. सो ऐसे इन्वायरमेंट से ये पर्सन आते हैं, ऐसा इनका घर का इन्वायरमेंट होगा. और ये पर्सन जो है, दे आर द पीपल जो जॉब्स में नज़र आ रहे हैं. दे कैन बी इन आईटी सेक्टर और बेसिकली दे आर इन जॉब्स. एंड दिस पर्सन लाइक्स टू टेक केयर ऑफ द फैमिली. They are going to be very caring about you as well. They are going to ask you कि आपने खाना खाया, क्या खाया खाने में, कहाँ पर हो, कहाँ घूमने चले, next कहाँ पर visit करें, this and that. तो कुछ ना कुछ करते रहना इस person को अच्छा लगता है. आपके साथ time spend करना इस person को अच्छा लगता है. लड़ना झगड़ना अच्छा नहीं लगता इस person को. ये communication में believe करता है. Communication is the key. इस चीज़ में बहुत ज़्यादा believe करते हैं. अगर कोई इशू है तो बात करो, उसके बारे में बात करो. ऐसी मूड डाउन करके बात करना छोड़ मत दो. मतलब बात करो, व्हाट इज़ द प्रॉब्लम, लेट्स डिस्कस एंड लेट्स सॉल्व इट. तो इस तरह के पर्सन होंगे. और अगेन, आपका जो रिलेशनशिप है फैमिली के साथ वो बहुत अच्छा नज़र आ रहा है नेक्स्ट 6 मंथ्स में. आई सी दैट यू आर क्वाइट सेटिस्फाइड विद द फैमिली. या फिर आप अपने ऊपर वर्क करते हो, अपने आप का एक बेटर वर्जन क्रिएट करते हो. आप मन से सुलझे हुए हो, इस वजह से आपके रिलेशन्स सुलझे हुए हैं. जितना हम सुलझते जाते हैं अंदर से, उतने हमारे रिलेशन्स भी प्रैक्टिकल रियलिटी में अच्छे होते जाते हैं. अगर हम में खुद में उलझन है ना, तो ट्रबल्स आएंगे दूसरों के साथ भी. तो आप अपने ऊपर यहाँ बहुत वर्क करते हो. और बिकमिंग क्वाइट रिलीजियस एंड स्पिरिचुअल इन नेचर इन सेकेंड हाफ ऑफ 2024. फिर आपकी फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन. सो वी हैव क्वीन ऑफ वांड्स. सो व्हाट डिड आई टोल्ड यू, हम शुरू से ही बात कर रहे हैं पाइल नंबर 2, दैट यू आर रियली टेकिंग गुड केयर ऑफ योर सेल्फ. क्वीन ऑफ वांड्स ना फिजिकली बहुत अट्रैक्टिव है. लिटरली इट शोज फिजिकली यू बिकमिंग मोर ब्यूटिफुल और हैंडसम. आप अपने, अगेन आप कोई नया हेयर कट ले सकते हो, दैट कैन हैपन. आप कपड़े, आपके ऊपर कपड़े, पुराने जो आपके कपड़े हैं वो भी बहुत अच्छे जच रहे हैं. आपका शायद जो बॉडी का, अगेन आपका जो फिजीक है वो बहुत अच्छा होता हुआ नज़र आ रहा है. ड्यू टू यू एक्सरसाइजिंग, ड्यू टू यू बीइंग डिसिप्लिन्ड इन योर एक्सरसाइज एंड योर डाइट, तो वो दिख रहा है बॉडी पर. फिजिकली वो दिखना शुरू हो गया इन द नेक्स्ट 6 मंथ्स. जो आप एफर्ट कर रहे हो ना अपने बॉडी पर, जिम जा रहे हो या योगा कर रहे हो, कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहे हो, फिजिकल बॉडी पर दिख रहा है कि हाँ आपका हेल्थ अच्छा है, आपका स्किन ग्लो कर रहा है ना. हमारा स्किन जो है बिगेस्ट ऑर्गन है, और जो अंदर चीज़ है बॉडी के, उस वो दिखती है फेस पर या स्किन पर दिखती है. So I see that your skin is glowing, you are glowing, you're becoming the better version physically as well as mentally. You're becoming the better version of yourself. आप खुश हो, आप satisfied हो, और आपके अंदर confusion नहीं है. आपको पता है ये करना और ये नहीं करना, ये सही है और ये गलत है. मेरा इस person के प्रति side लेना, ये सही है या गलत है, ये आपको realization हो गया. मेरा ये चीज़ करना क्या impact लेकर आ सकता है society पर, या क्या ये सही है करना या क्या ये गलत है. तो इसका विजडम आपके अंदर होगा. आप सही गलत की पहचान कर पाओगे. आपके अंदर परख शक्ति काफ़ी नज़र आ रही है. आपके अंदर डिसीजन मेकिंग काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग नज़र आ रहा है. सो दिस इज़ हैपनिंग. मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ सीम्स टू बी एक्सलेंट. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, यहाँ पर
और क्या इन्फॉर्मेशन है सेकेंड हाफ ऑफ 2024 के लिए. पाइल नंबर टू का सेकेंड हाफ ऑफ 2024, सो वी हैव मूविंग फॉरवर्ड, गेट रेडी फॉर पॉजिटिव चेंज. सो लाइक या चेंज इज हैपनिंग, चेंज इज डेफिनेटली हैपनिंग. डेथ का कार्ड है, डेथ से डेथ के साथ एक रीबर्थ भी वर्ड जुड़ता है, डेथ एंड रीबर्थ, फॉरवर्ड मूवमेंट. तो यू आर डूइंग इट. सो गेट रेडी फॉर पॉजिटिव चेंज, ये आपके लिए मैसेज है पाइल नंबर टू, क्योंकि पॉजिटिव चेंज आपकी फिजिकल मेंटल हेल्थ में आ रहा है और आपकी लाइफ, आपके करियर, आपके रिलेशनशिप्स में भी आप ये चेंज देखोगे. यू आर मूविंग फॉरवर्ड फाइनली इन योर लाइफ, यू आर मूविंग फॉरवर्ड. सो दिस इज हैपनिंग फॉर यू इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024, पाइल नंबर टू. एस्ट्रोलॉजी के लिए अगर हम देखें तो डेफिनेटली साइन ऑफ टॉरस, बिकॉज टॉरस इज अबाउट फैमिली, कुटुंब का साइन है, एंड स्कॉर्पियो विच इज अबाउट ट्रांसफॉर्मेशन, डेथ एंड रीबर्थ, बिकॉज वी हैव द शिवलिंग हियर. सो या उत्तर फाल्गुनी, पूर्व फाल्गुनी ये नक्षत्र भी प्रोमिनेंट होंगे जो माघा और वर्गो साइन में होते हैं. एंड आई विल ऑल्सो से द साइन ऑफ जेमिनी एंड सजिटेरियस, क्योंकि जेमिनी में आर्द्रा है और सजिटेरियस में मूला है. दीज नक्षत्र आर रूल्ड बाय रुद्र एंड द गॉडेस काली, द गॉडेस ऑफ डिस्ट्रक्शन, हु वॉन्ट्स टू कंस्ट्रक्ट समथिंग न्यू, दैट्स वाई शी डिस्ट्रक्ट. सो ये ऑपोजिट नक्षत्र है, रूल्ड रिस्पेक्टिवली बाई दीज डिटीज. सो अगेन इस वजह से साइंस ये नक्षत्र आपके चार्ट में प्रोमिनेंट होंगे. तो या टॉरस में वी हैव द नक्षत्र ऑफ कृतिका, रोहिणी मृगशिरा, मृगशिरा स्पिल करता है जेमिनी में, फिर आर्द्रा, फिर पुनर्वसु, और लियो में माघा, पूर्व फाल्गुनी, उत्तर फाल्गुनी, उत्तर फाल्गुनी स्पिल करता है, वर्गो में हास्ता चित्रा, स्कॉर्पियो में विशाखानुराधा ज्येष्ठा, सजिटेरियस में मूला, पूर्वाषाढ़ा, उत्तर आषाढ़ा. तो इन साइन, इन नक्षत्र में आपके प्लैनेट्स जरूर प्लेस्ड होंगे इन द D1, D12 या D9 नवांश चार्ट में. सो दैट वॉज इट, दिस वॉज द रीडिंग. डू लेट मी नो हाउ दिस रीडिंग रेजोनेट्स विद यू इमोशनली, साइकोलॉजिकली और एस्ट्रोलॉजिकली. डू राइट एंजल ब्लेसिंग इन द कमेंट सेक्शन बिलो. डू लाइक दिस वीडियो रीडिंग, एंड फॉर मोर सच रीडिंग्स प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल. एंड इफ यू आर इंटरेस्टेड इन पर्सनल रीडिंग, आई डू एस्ट्रो टैरो रीडिंग एंड नक्षत्र कुंडली रीडिंग. यू कैन बुक योर सेल्फ अ रीडिंग फ्रॉम माई वेबसाइट. द लिंक टू माई वेबसाइट इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. इफ यू आर इंटरेस्टेड इन दीज ब्रेसलेट्स, दीज आर क्लेंस एनर्जाइज्ड बाय मी, यू कैन गेट दीज ब्रेसलेट्स ऑन द वेबसाइट इट सेल्फ. राइट नाउ वेयरिंग सिट्रीन, एमेथिस्ट एंड द पिंक टाइगर आईज. यू कैन बाय देम फॉर योर सेल्फ और फॉर लव्ड वंस. एंड आई शैल सी इन द नेक्स्ट रीडिंग, पाइल नंबर टू. तब तक के लिए बी पॉजिटिव, स्टे हैप्पी. हेलो पायल नंबर थ्री. सो दिस इज़ योर रीडिंग. यू चोज दिस पायल बिकॉज आपका बर्थडे जो है वो तामसिक साइंस वाले सीजन्स में से किसी एक सीजन में आता है. सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद योर रीडिंग प्रेडिक्शंस फॉर द रेस्ट ऑफ 2024, जुलाई से लेकर दिसंबर 2024. कैसा रहने वाला योर लाइफ इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024, पायल थ्री. सो वी ऑलरेडी हैव टू कार्ड. इट सेज कमिंग इन टू पावर, I step into my power boldly and confidently. So I see pile number three, you guys are getting some leadership position, you guys are getting recognized by your authorities or by many people, you are getting that recognition. अगर आप social media पर हो, एक content creator हो, आप YouTube पर हो, Instagram पर हो, तो आपके subscribers, आपके जो followers है वो काफ़ी बढ़ेंगे. You guys are coming in light. You guys are getting into power. अगर आप government jobs के लिए try कर रहे थे, especially वो UPSC clear करने का try कर रहे थे, तो many of you can actually clear it. Yes. And then you guys step into the power. अगर आप काफ़ी time से अपने job में एक अच्छा position चाहते थे, वो promotion चाहते थे, तो आपको second half of 2024 में वो promotion मिलेगा. रिकग्निशन इज ऑन द कार्ड्स. अगर आप एजुकेशन में भी हो ना, तो एजुकेशन में आपके जो प्रोफेसर्स, टीचर्स हैं, वो आपको रिकग्नाइज करेंगे, आपके टैलेंट को, आपके स्किल को रिकग्नाइज करेंगे, और आप अपने आप में बहुत एक कॉन्फिडेंस महसूस करोगे. आप बोल्ड और होते हुए नजर आ रहे हो. जो चीज़ आपके मन में है वो आप एक्सप्रेस करते हुए नजर आ रहे हो. यू आर बिकमिंग बोल्ड, यू आर बिकमिंग वेरी कॉन्फिडेंट इन योर सेल्फ एंड इन योर स्किल. Then we have cultivating prosperity. It says the abundance of the universe is pouring in into my life. So here I do see कि आपने बहुत effort करा है, आपने बहुत ज़्यादा effort करा है, and finally you're feeling कि yes, the process is good. मतलब जब हम कोई चीज़ शुरू करते हैं, जब हम कोई बीज बोते हैं, तो हमें सीधा तो अगले दिन एक पेड़ खड़ा हुआ नहीं दिखता ना उसकी जगह, और धीरे धीरे grow होता है. And हम थोड़ा और खुश होता है जब ना उस जो वो सीड हमने
डाला है ज़मीन में, उसका छोटा सा भी प्लांट निकल आए ना, तो दिल में खुशी होती है। तो आप ये देखोगे कि जो आपने हार्डवर्क करा था ना, उसका कुछ ना कुछ रिजल्ट आ रहा है। वो जो प्रोसेस आप फॉलो करो, यू विल फील दैट येस आई एम फॉलोइंग द राइट प्रोसेस, आई एम फॉलोइंग द राइट प्रोसीजर। आपको ये ज़रूर फील होगा कि हाँ, मैं राइट डायरेक्शन में हूँ, मैं राइट जगह पर जा रहा हूँ या जा रही हूँ। सो यू विल डेफिनेटली ट्रस्ट द प्रोसेस एंड यू विल बी लाइक ओके, सही रास्ते पर हूँ, तो लेट मी पुट मोर एफर्ट हेयर, बिकॉज यहाँ से मुझे कुछ ज़रूर मिलेगा। वो मुझे दिख रहा है कि मुझे कुछ ज़रूर अच्छा मिलेगा। एंड वी हैव ओपनिंग टू लव, इट सेज माई हार्ट इज ओपन। सो पाइल नंबर थ्री, यू गाइज आर हील्ड, यू गाइज आर रिजुविनेटेड, यू गाइज आर रिफ्रेश्ड, यू आर ट्रस्टिंग पीपल। अगर आपको ट्रस्ट इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं, अगर आप दूसरे लोगों पर ट्रस्ट बिल्कुल नहीं करते हो, इन पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ आपको हमेशा ही ट्रस्ट इश्यूज रहते हैं, प्लस यू आर अ परफेक्शनिस्ट पाइल नंबर थ्री, तो द इन्फॉर्मेशन फॉर यू गाइज इज दैट यू विल बी एबल टू ओपन अप टू अदर पीपल, यू विल बी एबल टू ट्रस्ट अदर पीपल नाउ। आप काफ़ी रिजुविनेटेड, रिफ्रेश्ड, रिकवर्ड महसूस कर रहे हो इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024, एंड आई फील कि आप अपने दिल की बात दूसरे तक पहुंचा पाते हो अपने शब्दों के थ्रू। इवन दो हम बहुत इवॉल्व कर गए एज अ ह्यूमन बींग, है ना, हम दूसरों को लैंग्वेज के थ्रू अपनी बात समझा पाते हैं, बट कई बार लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से, कई बार ट्रस्ट इश्यूज की वजह से, कई बार कुछ और मेंटल हेल्थ इश्यूज की वजह से हम अपनी बातें दूसरे तक नहीं पहुंचा पाते। तो फाइनली इस चीज़ का एंड हो रहा है। आप अपनी लैंग्वेज को बहुत अच्छे से यूज़ कर पा रहे हो, आपका वोकैबुलरी बढ़ रहा है, आप इंग्लिश या हिंदी जो भी मतलब आपका लैंग्वेज है, आपका उस लैंग्वेज में अपना वोकैबुलरी बढ़ रहा है, और इस वजह से आप अपने आप को बहुत अच्छे से एक्सप्रेस कर पा रहे हो, दूसरों को बहुत अच्छे से एक्सप्रेस कर रहे हो, और आपको बिल्कुल ये फीलिंग नहीं है कि दूसरा मुझे कैसे जज करेगा। आपके अंदर ही बहुत सारा कॉन्फिडेंस है, आप दूसरों को इनफैक्ट मैनिपुलेट कर सकते हो, पर आप खुद मैनिपुलेट नहीं हो सकते हो। तो आप एक पावरफुल मेंटली बहुत पावरफुल पोजिशन पर हो, हेंस आप फिर फिजिकली यानी अपने रियल लाइफ में भी एक आपको पावरफुल पोजिशन मिले, इसके बहुत हाई चांसेस नजर आ रहे हैं। आई सी विद द कार्ड ऑफ ओपनिंग टू लव, सेकेंड हाफ ऑफ 2024 इज ऑल्सो गोना बी द टाइम पीरियड जहां पर रोमांटिक इनकाउंटर्स होंगे, जहां पर आप इफ यू आर इनर, इफ यू आर समवन जो एक मैरिजेबल एज पर है, यानी आपकी ऐसी उम्र है जहां आप मैरिज कर सकते हो, आपका मन भी है कि आई वॉन्ट टू सेटल डाउन, आई वॉन्ट गेट मैरिड, तो येस यू कैन मीट समवन, चाहे वो अरेंज मैरिज है, चाहे वो लव मैरिज, मतलब अरेंज मैरिज के थ्रू आप इस पर्सन से मिलो, या फिर आप अपने वर्क प्लेस पर किसी से मिलो, आई फील बट रोमांटिक इनकाउंटर्स यहाँ पर होते हुए नज़र आ रहे हैं, एंड यू आर एबल टू ट्रस्ट देम, ये भी चीज़ यहाँ नज़र आ रही है। सो रोमांटिक इनकाउंटर्स आर ऑन द कार्ड्स, एंड वी हैव द कार्ड ऑफ रिलीज। सो यू हैव ऑलरेडी, एक्चुअली आई फील दैट यू हैव ऑलरेडी रिलीज्ड द बर्डन्स, द ओल्ड थिंग्स। जैसे हमें कई ऐसी मेमोरीज नहीं होती हमारी पास्ट की जो हमें हॉन्ट करती है, कि ना जब मैं सेवन्थ क्लास में थी, एट्थ क्लास में था, तो ऐसा हुआ था, इस टीचर ने मुझे ऐसा कहा था, ओ माय गॉश, आई रिमेम्बर, लेट मी टेल यू समथिंग। एक बार ना मैं सेवन्थ क्लास में, मैं एक बार अपनी डायरी भूल गई थी घर पे, जो स्कूल की डायरी होती है जहाँ पर अपना होमवर्क लिखते हैं, वो मैं एक बार लाइफ में भूली हूँ अपने पूरे स्कूल टाइम में, एक बार सिर्फ, सेवन्थ क्लास की बात है, एक बार भूली हूँ। तो जो मेरी क्लास टीचर थी वो मुझे कहती, जब मैंने कहा कि डायरी मैं भूल गई हूँ आज, आई फॉरगॉट इट एट होम, सो सॉरी, शी सेड बुद्धू लड़की खिड़की से फेंक दूंगी, एंड आई वेंट टू अ रेप्यूटेड स्कूल, इमेजिन, मैं एक प्राइवेट स्कूल, बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ी हूँ, एंड दैट टीचर सेड दिस टू मी कि बुद्धू लड़की खिड़की से फेंक दूंगी, सो दैट टाइम आई गॉट रियली स्केर्ड, पेट्रीफाइड, ओ माई गॉश, एंड या आई नेवर फॉरगॉट द डायरी, एक ही बार भूली थी, और एक बार भूलने पर मेरे को ये बात सुनने को मिली, आई वाज पेट्रिफाइड, एंड नाउ आई लाफ अबाउट इट कि ओ माय गॉश दैट हैपेंड। सो यू नो लाइफ हैपेंस, थिंग्स हैपेंस, आप बहुत अच्छी जगह पर भी हो ना, पर खुद के आपके कर्म खराब हो पास्ट के, तो ऐसे लोगों से भी आपका इनकाउंटर हो जाता है। सो एंड ऐसी कुछ मेमोरीज होगी जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा एम्बेरेस्ड आपने फील करा होगा, यू विल रिमेंबर ऑफकोर्स दोज मेमोरीज थ्रू आउट योर लाइफ, यू विल हैव दोज मेमोरीज थ्रू आउट लाइफ, बट यहाँ पर रिलीज कार्ड ये शो करे, अगर आपका उन मेमोरीज के साथ बहुत एक नेगेटिव रिलेशन है, कोई ऐसा मेमोरी है जो आपको सडनली एंजाइटी दे देता है,
खुशी या हंसी की जगह एंजाइटी दे देता है, ऐसा आपका स्ट्रांग मेमोरी है कोई, तो फाइनली यू आर एबल टू रिलीज इट, फाइनली यू आर एबल टू मूव ऑन फ्रॉम इट. एंड आई फील दैट मेनी ऑफ यू गाइस आर गोना लाफ अबाउट इट कि अरे वो हुआ था, बड़ा एंजाइटी हुआ, बड़ा डिप्रेशन हुआ उस चीज़ को लेकर. फाइनली आई रियलाइज कि वो चीज़ जो थी वो नहीं है, इट्स गॉन फ्रॉम माई लाइफ, थिंग्स आर ओवर, वी आर समवेयर एल्स नाउ इन आवर लाइफ. तो वी आर रिलीजिंग दोज थिंग्स. So, yeah, you may laugh about those memories. कि ऐसा भी हुआ था. So, I feel कि एक बहुत light time आपके लिए आ रहा है pile number 3 in the second half of 2024. Really light and energetic time. जहाँ पर आप again you come into power, you get fame, name. अगर आप एक यू नो आर्टिस्ट हो, म्यूज़िक में हो, म्यूजिशियन हो, या आप एक्टिंग में हो, तो आपको सडनली रोल्स मिलने शुरू हो, या आपको सडनली म्यूज़िक मिलना, गाने मिलने शुरू हो, आप प्लेबैक म्यूज़िक करो, या प्लेबैक म्यूज़िक ही होता है, या मूवीज़ में म्यूज़िक दो, दैट कैन इवन हैपन. आर्टिस्ट हो तो दिस कैन हैपन. आई फील रोहिणी नक्षत्र कैन बी क्वाइट प्रोमिनेंट इन योर चार्ट. रोहिणी जैसे टॉरस साइड में होता है, तो टॉरस में आपके प्लैनेट्स प्लेस होंगे सन मून राइजिंग आत्मा कर्क असेंडेंट असेंडेंट लॉर्ड D1 D12 या D9 चार्ट में टॉरस में हो, स्पेशली रोहिणी नक्षत्र में. स्कॉर्पियो साइन में भी आपके प्लैनेट्स जरूर प्लेस्ड होंगे पाइल नंबर 3. सो विशाखा अनुराधा ज्येष्ठा नक्षत्र में आपके प्लैनेट्स प्लेस्ड होंगे. और थोड़ा आपका ना शक्की नेचर भी है पाइल 3, आप शक भी करते हो काफ़ी कि ये यू नो बात तो अच्छी कर रहा है बट मेरे को इससे बैड वाइब्स आ रही है, बैड फीलिंग्स आ रही है. एंड योर गट फीलिंग इज एक्चुअली करेक्ट. 99% ऑफ द टाइम आप करेक्ट होते हो. तो फॉलो योर गट फीलिंग, ट्रस्ट योर गट फीलिंग, ट्रस्ट योर इंट्यूशन. देन वी हैव गॉसिप. सो आई फील दैट यू गाइस आर गोना कम इन कॉन्टैक्ट विद पीपल जो बहुत गॉसिप करते हैं, जो बहुत कम्युनिकेट करते हैं, जो बहुत बातें करते हैं. एंड यू रियलाइज कि ये कितनी हवा में बातें हैं और कितनी सच में है, कितनी ये फुकरी मार रहे हैं, कितना ये जो है बढ़ा चढ़ा के बात कर रहे हैं और कितनी सच बात है. तो यू विल बी एबल टू सी थ्रू पीपल, यू विल बी एबल टू सी थ्रू थिंग्स नाउ. बट या आप ऐसे लोगों से ज़रूर सराउंडेड होगे जो गॉसिप बहुत करता है, जो बातें बहुत करता है, इधर की उधर बहुत ज़्यादा करता है. सो यू विल बी डेफिनेटली. पर आप अपने आप को इन लोगों से प्रोटेक्ट कर पाओगे. जैसे ये दो लोगों की जैसे बॉडी लैंग्वेज ही कह रही है कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता ये पर्सन क्या बात करे, वी आर जस्ट माइंडिंग आवर ओन बिजनेस. अब कोई ऐसे सामने आ गया तो चलो बात सुन ली, बट वी आर नॉट गेटिंग अफेक्टेड बाई इट. तो आप इस पर्सन से, इस गॉसिप वाले पर्सन से अफेक्ट नहीं हो रहे हो, दैट आई सी. अब बातों में नहीं आते. अगेन यू विल बी एबल टू मैनिपुलेट अदर पीपल, बट दूसरे लोग आपको मैनिपुलेट नहीं कर सकते. ओके, वी ऑलरेडी हैव अ कार्ड, इट सेज प्रोटेक्शन. सो यस, यू आर प्रोटेक्टेड पाइल नंबर 3. यू गाइज आर द पीपल जो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएगा सिचुएशन से, लोगों से, या बैड चीज़ों से जो आपको हार्म कर सकते हैं. विल बी एबल टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ. तो आपके साथ कोई बुरी नहीं बना सकता, दैट आई सी. एंड वी हैव द कार्ड ऑफ नरिशमेंट. वॉट लाइक नरिशमेंट हेयर गिव्स मी दिस मैसेज दैट यू आर ईटिंग वेल, यू आर गिविंग द राइट नरिशमेंट, द राइट न्यूट्रिशन टू योर बॉडी. ये चीज़ ना पाइल नंबर 1 में भी, पाइल नंबर 2 में भी, और अब आपकी पाइल में भी पाइल नंबर 3 ये चीज़ है, हेल्थ के ऊपर, फिटनेस के ऊपर ध्यान. ये पाइल 2 और पाइल 1 में भी था. एंड ये चीज़ है कि हम ना, वी ह्यूमन बीइंग्स रन ऑन क्वाइट सिमिलर फ्रीक्वेंसी. जैसे अभी जो जुपिटर का ट्रांजिट हुआ था फर्स्ट वीक ऑफ मे 2024 में, जुपिटर टॉरस में आया है ना, तो जुपिटर जो है फूड का सिग्निफिकेटर है. जुपिटर टॉरस में आना, टॉरस इज अगेन योर फूड इनटेक ओनली. ऑल राइट, आपका सेकंड हाउस है टॉरस, फूड इनटेक को शो करता है. क्या आपका जीभ का टेस्ट है, क्या आप मुंह में डाल रहे हो, खा रहे हो, क्या चीज़ आपको टेस्टी लगती है, दैट इज टॉरस. तो हम अब वो जुपिटर हमारा वो कॉन्शियसनेस है, तो सभी का जुपिटर टॉरस में आ गया. अब कल्ले के लिए, एक के लिए नहीं है टॉरस में ट्रांजिट, सभी पूरे वर्ल्ड के लिए टॉरस में ट्रांजिट हुआ जुपिटर का. सो नेचुरली हेयर एज वेल इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024 वही है कि जुपिटर देखो मे 2025 तक टॉरस में रहेगा, तो सभी का ध्यान फूड पर ज़रूर जाएगा कि हम क्या खा रहे हैं, कैसा खा रहे हैं, क्या पाम ऑयल वाला हम खाना तो नहीं खा रहे, कौन सा सॉल्ट हम यूज़ कर रहे हैं, कौन सा चक्की का आटा हम खा रहे हैं, अच्छे फ्रूट्स वेजिटेबल्स हम खा रहे हैं, पेस्टिसाइड्स वाले खा रहे हैं. तो मतलब बहुत इन चीज़ों पर ध्यान रहेगा. तो जुपिटर ट्रांजिट ऑलरेडी शो कर चुका है,
रिजल्ट आने भी शुरू हो गए होंगे. बट या सेकेंड हाफ ऑफ लाइफ में और भी ज़्यादा आप पर्टिकुलर हो अपनी नरिशमेंट को लेकर, आप अपना खाना बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हो. इनफैक्ट फूड इनटेक को ज़्यादा करते हुए नज़र आ रहे हो. अगेन वी हैव द नंबर सेवन वीनस का नंबर है. वीनस मीठी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, तो स्वीट टूथ आपका काफ़ी नज़र आ रहा है सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में. आप अगेन शुगर पर कंट्रोल करते हुए नज़र आ रहे हो विद द नरिशमेंट कार्ड हेयर. बट यू विल लव टू ईट फ्रूट्स इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. या कोई हेल्दी शुगर्स, मतलब हेल्दी शुगर यानी वो फ्रूट ही बेसिकली आप खाओगे. अगेन कोई हेल्दी चॉकलेट, या जो हेल्दी चॉकलेट यानी वो तो फिर डार्क चॉकलेट हुई, थोड़ी कड़वी होती है, बट यू विल इन्जॉय इट. तो ऐसा आप खाना आपका बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, आप खाने की कंजम्पशन बढ़ती हुई नज़र आ रही है, आप हेल्दी खाना खाते हुए नज़र आ रहे हो, बट क्वांटिटी ऐसा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है. आप ऐसा फूड डेफिशिएंट वो नहीं कर रहे हो, आप अच्छा आपका प्लेट भरा हुआ है, तो ऐसा खाना आप खा रहे हो. बट अगेन हेल्दी खाना खा रहे हो ये नज़र आ रहा है. फ्रेश खाना, पेस्टिसाइड्स कम हो, पाम ऑयल ना हो, शुगर लेस हो, शुगर स्पाइक ना करे, तो इन चीज़ों का पूरा ध्यान रख रहे हो. बट ऐसा नहीं है कि आप यू आर स्टार्विंग, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, आप अच्छा खासा खाना खा रहे हो. सो दिस इज़ व्हाट आई एम गेटिंग. यहाँ पर हम कुछ स्पेसिफिक कार्ड्स पुल आउट करते हैं आपके करियर के बारे में, फिर आपके फाइनेंसेस, फिर पर्सनल लाइफ, एंड देन अबाउट योर फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ. स्पेसिफिक कार्ड्स फॉर पाइल नंबर 3 अबाउट द करियर, जॉब, बिजनेस, एजुकेशन, जिस भी स्टेज ऑफ लाइफ पर आप हो. पाइल नंबर 3 क्या यहाँ पर आपके लिए प्रेडिक्शन है, मैसेजेस हैं फॉर द सेकेंड हाफ ऑफ 2024, जुलाई से लेकर दिसंबर 2024 तक. ओके, वी हैव द सिक्स ऑफ व्हील्स. ओके, आई फील द सिक्स ऑफ व्हील्स कार्ड, बेसिकली सिक्स ऑफ पेंटिकल्स कार्ड, दैट यू गाइज आर डोनेटिंग योर टाइम, एनर्जी in your career a lot. Like you're giving a lot of time to your career, giving a lot of time to your education. Time management बहुत अच्छा है, work management बहुत अच्छा है. आप ये नहीं कहोगे oh my gosh मेरे पास बहुत सारा काम है, मेरे को करना पड़ेगा, इतना काम है कि रात भर लगा रहता हूँ मैं काम करने. नो, आप बहुत अच्छे से अपने work को manage करो. ऐसी बहुत सारा work है, बहुत सारा काम ज़रूर है, बट आप अपने work को बहुत अच्छे से manage कर पा रहे हो, schedule में चलते हुए नज़र आ रहे हो, और आपके पास समय भी है अपने लिए, अपनी हेल्थ के लिए, अपनी फिटनेस के लिए, अपनी खुशी के लिए. जो चीज़ें आपको खुशी देती है, वो चीज़ों को करने का आपके पास टाइम है. बट आई सी दैट यू आर एक्सट्रीमली बिजी इन योर करियर, बट यू आर ऑल्सो अ लीडर. लीडर हर चीज़ मैनेज करता हुआ चलता है, हर पर्सन को गाइड करता हुआ चलता है, समझाता है ऐसे ऐसे करना है और ऐसे नहीं करना. यू आर डूइंग दैट. So, and you're also, I feel, can be very much surrounded with young people. Jobs, again, ऐसे लोग, या तो जो सच में ही उम्र में छोटे हो, ऐसे लोगों से आप surrounded हो सकते हो, या फिर ऐसे लोगों से surrounded हो सकते हो जिनका work experience आपसे कम है. About your finances, we have the King of Swords. King of Swords here shows me कि आप अपना money बहुत ज़्यादा save कर रहे हो, spend इतना ज़्यादा नहीं कर रहे हो. आप मनी सेव कर रहे हो ज़्यादा, एंड आपके पास मनी बहुत अच्छा आ रहा है. किंग ऑफ स्वॉर्ड्स है ना, किंग के पास तो मनी बहुत होता है, उसके पास खूब सारा मनी आता है, और वो खूब सारा मनी बांटता भी है, ये भी है. बट आई फील विद द स्वॉर्ड्स एनर्जी है, आप वो मनी को होल्ड कर रहे हो, आप मनी जल्दी से स्पेंड नहीं कर रहे. रीज़न ये कि आप कोई बड़ी चीज़ खरीदना चाहते हो. ये चीज़ पाइल नंबर 2 में भी थी. आई गेस पाइल नंबर 2 में क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स, यस क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स आया था फाइनेंसेस के बारे में, मनी के बारे में. तो अगेन क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स, और यहाँ पर आपके इसमें किंग ऑफ स्वॉर्ड्स, अगेन यू गाइस आर इन द सिमिलर फ्रीक्वेंसी पाइल नंबर 2 एंड 3. सो पाइल नंबर 3 आपके लिए तो यही इंडिकेशन है. जो भी, अगर आप खुद अर्न करते तो आपकी अर्निंग बहुत अच्छी है, अगर आप खुद अर्न नहीं करते तो आपके परिवार में जो अर्न करते हैं उनकी अर्निंग बहुत अच्छी है, पर मनी आप स्पेंड नहीं कर रहे हो. आप अपना मनी किसी बड़ी चीज़ के लिए सेव करो. मे बी आप कोई घर खरीदना चाहते हो, कोई अपार्टमेंट खरीदना चाहते हो, कोई कहीं मनी अच्छी जगह पर इन्वेस्ट करना चाहते हो, गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, बट यू आर सेविंग मनी फॉर समथिंग बिग. दैट्स वाई आप अपना मनी इधर उधर स्पेंड नहीं कर रहे हो ज़्यादा. खर्चों पर बहुत कंट्रोल करा हुआ है आपने. So this is what I'm getting. But you are getting very good amount of money. ये ज़रूर है. About your personal life, pile number 3.
Okay, we have Ten of Wheels. Beautiful. Ten of Wheels is such a card जो show करता है financial, emotional abundance को, मतलब हर तरीके से abundance, abundance होता है जब आत्मा तन मन धन जन का सुख महसूस कर पाए, यानी सभी सुख उसके पास हो, भरपूरता की उसको feeling हो, तब हम उसको abundant state कहते हैं. तो वो वाला state आप ज़रूर feel करोगे अपनी personal life में. ऐसी जैसे यहाँ ओपनिंग टू लव है, इट शोज दैट यू आर ओपन टू योर फैमिली, यू टॉक टू योर फैमिली रियली वेल, वो आपसे बातचीत करते हैं, आप लोग एक दूसरे से चीज़ें नहीं छुपाते हो, आप लोगों के बीच में जो रिलेशन है वो बहुत अच्छा है, आप और आपके परिवार के बीच रिलेशनशिप बहुत अच्छा है, आप एक दूसरे को अप्रिशिएट करते हो, ऐसे कोई लड़ाई झगड़ा मेजर कोई ऐसा नज़र नहीं आ रहा है, अंडरस्टैंडिंग काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही है आपके और आपके परिवार के बीच में. इफ़ यू आर ऑलरेडी मैरिड, इफ़ यू आर ऑलरेडी इन अ रोमांटिक रिलेशनशिप, तो आपका रिलेशनशिप अपने पार्टनर के साथ बहुत क्लोज का नज़र आ रहा है. अगेन यू कैन हैव मार्स वीनस कंजंक्शन इन योर चार्ट पाइल नंबर 3. मार्स जो है मेल है, वीनस जो है फीमेल है. सो एज एन हस्बैंड वाइफ वीनस मार्स का अगर कंजंक्शन है तो शो करता है कि आप अपने पार्टनर से यूजुअली बहुत ही ज़्यादा क्लोज होगे, और मतलब ये चीज़ तो होगा आप बहुत ज़्यादा क्लोज होगे, बट जैसे हम अभी सेकेंड हाफ ऑफ 2024 की बात करें तो इस टाइम पीरियड में यू गाइज आर एक्सट्रीमली क्लोज टू ईच अदर, इमोशनली यू गाइज आर ऑन द सेम पेज, फाइनेंशियली करियर वाइज जो आपके करियर प्लान्स है, फाइनेंशियल गोल्स है, वो आप एक दूसरे से डिस्कस करते हो, और आपके सिमिलर फाइनेंशियल गोल्स है, सिमिलर प्लान्स है फ्यूचर को लेकर, यू गाइज आर टुगेदर, मतलब बहुत करीब हो आप एक दूसरे से. इफ़ यू वर इन अ लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप तो ऐसा हो सकता है आपके पार्टनर आपके साथ ही आ जाएँ, उनका मे बी ट्रांसफ़र हो जाए जहाँ पर आप हो, तो आपके अंदर वो आप दोनों फिजिकली क्लोज हो जाओ, या फिर आप इमोशनली बहुत क्लोज हो जाओ अपने पार्टनर से. तो एक क्लोजनेस आप लोगों के बीच में नज़र आ रही है इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024. इमोशनली अगेन यू गाइज आर ऑन द सेम पेज, फ्यूचर प्लान्स को लेकर बहुत सिमिलैरिटीज़ हैं, लड़ाई झगड़ा सच नहीं है. अगर कोई लड़ाई झगड़ा आपका था तो सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में वो ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है. यू गाइज आर कमिंग इन अ वेरी गुड रिलेशनशिप विद ईच अदर, यू गाइज आर रिस्पेक्टिंग ईच अदर्स विशेस एंड डिज़ायर्स, एंड यू गाइज आर रिस्पेक्टिंग ईच अदर्स ओपिनियन. और यहाँ पर ये भी शो होता है कि इफ़ यू वांट टू गेट इन अ रिलेशनशिप, इफ़ यू आर सिंगल यू वांट टू गेट इन अ रिलेशनशिप, और यू वांट टू गेट मैरिड, तो आपका एक ऐसे पर्सन से इनकाउंटर हो सकता है जो पर्सन फाइनेंशियली बहुत अच्छा कर रहे हैं अपनी लाइफ में. और आप ये भी चीज़ देखोगे जब आप इस पर्सन से मिलने वाले होगे, आप खुद फाइनेंशियली बहुत अच्छा करने लग जाओगे, और ये पर्सन किसी बहुत अच्छी पोजिशन पर होंगे अपने वर्क पर, इनका खुद का बिजनेस भी हो सकता है, फैमिली बिजनेस हो सकता है, फिर अगर ये जॉब्स में भी है तो बहुत अच्छे पोजीशन पर होंगे, इनका बहुत रिस्पेक्ट रिगार्ड होगा सोसाइटी में, अपने करियर में एक परफेक्शनिस्ट होंगे, और इस पर्सन का ना मनी मैनेजमेंट बहुत अच्छा होगा, ये पर्सन फाइनेंस सेक्टर में वर्क कर सकते हैं, मनी मैनेजमेंट बहुत अच्छा होगा, मैथमेटिक्स बहुत अच्छा होगा, क्रंचिंग नंबर्स कैलकुलेशंस में ये पर्सन बहुत अच्छे होंगे, दिमाग बहुत तेज़ है इस पर्सन का, चीज़ें बहुत जल्दी समझ जाते हैं, स्पेशली जो चीज़ें आप कहते हो वो चीज़ें बहुत क्विकली अंडरस्टैंड कर पाते हैं. यू नो ऐसा तब होता है जब ना जो जैसे हस्बैंड वाइफ है ना, तो हस्बैंड का लेट्स से मून जो है एरीज में है, वाइफ का मून लेट्स से टॉरस में, या फिर एरीज में ही है, या फिर लिब्रा में है, तो इट शोज़ कि बहुत जल्दी वो हस्बैंड जो अपनी वाइफ की बात पिक कर सकता है बहुत जल्दी. एंड इट इज़ सेड इन हॉरोस्कोप मैचिंग कि एक वाइफ का जो मून होना चाहिए वो हस्बैंड के मून के बाद होना चाहिए, सो दैट हस्बैंड गेट्स टू नो व्हाट द वाइफ सेज. क्योंकि यूजुअली ये प्रॉब्लम फीमेल्स को ज़्यादा है कि नो हस्बैंड मेरी सुनता नहीं है, समझता नहीं, हस्बैंड का इतना नहीं होता है, पर वाइफ का ज़्यादा, फीमेल का ज़्यादा कंप्लेंट होता है ये. तो हॉरोस्कोप मैचिंग में हम ये भी देखते हैं भाई किसका मून कहाँ पर प्लेस है, क्योंकि मून मन है, अंडरस्टैंडिंग को रिप्रेजेंट करता है, इवन रोमांस को रिप्रेजेंट करता है, लस्ट को रिप्रेजेंट करता है. इस वजह से फीमेल्स मून शुड बी आफ्टर द मेल्स मून, दिस इज विच इज़ रिक्वायर्ड फॉर अ गुड रिलेशनशिप इन मैरिज. तो ऐसा सिचुएशन आपका भी होगा अपने पार्टनर के साथ, एस्ट्रोलॉजी के लिए भी, और जो मैंने चीज़ें बताई दैट इमोशनल यू गाइस सीम्स टू बी ऑन द सेम पेज, आपके पार्टनर आपको बहुत जल्दी समझ पाएंगे कि आप क्या कहना चाहते हो, क्या नहीं कहना चाहते, बहुत अच्छा एक अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर नज़र आ रहा है. आई फील इफ़ यू ऑलरेडी आर मैरिड लिविंग विद योर पार्टनर, तो यू गाइस कैन इवन कंसीव इन द सेकेंड हाफ ऑफ 2024, यू और यू गेट अ पेट डॉग और अ कैट, दैट कैन इवन हैपन. यहाँ पर आपके
आपके फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ के बारे में कुछ इंडिकेशन, कुछ इन्फॉर्मेशन. ओके, सो वी हैव नाइन ऑफ कप्स. नाइन ऑफ कप्स इज सच अ पॉजिटिव कार्ड बिकॉज इट शोज दैट यू नो लाइक सिचुएशंस कुछ ऐसा है और आपका भी मन का कुछ ऐसा अंडरस्टैंडिंग है जो आपको पीस देता है. मतलब ऐसी कि एक पीसफुल टाइम है. एक होता है कि हम पीसफुल टाइम नहीं है, स्ट्रॉम का टाइम है, उसके अंदर हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा पीस ऑफ माइंड बना रहे. पर यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स एक ईजी टाइम पीरियड शो कर रहा है, एक कूल टाइम पीरियड शो कर रहा है, जहाँ पर आप मेंटल पीस फील करते हो, जहाँ पर आपको अपने आप को समझाना नहीं पड़ता ज़्यादा या अपने आप को यू नो बार बार कमांड नहीं करना पड़ता कि शांत रहो, खुश रहो. मतलब जोर नहीं लग रहा, आपका इजी मेंटल और फिजिकल हेल्थ नज़र आ रहा है, है ना. अगर फिजिकल हेल्थ ख़राब है तो आप कहोगे कि मेरे को एक्सरसाइज करनी चाहिए, मुझे अच्छा खाना पीना चाहिए. लाइक आपका सडनली बहुत ज़्यादा फोकस हो जाता है कि मेरे को कल तो सुबह मेरे को मॉर्निंग पे वॉक पर जाना ही जाना है, मेरा पेट बहुत ख़राब है तो मेरे को जाना ही जाना है. एक तो ये है, और एक सिचुएशन है कि मेरा ना सब कुछ बढ़िया है, सब ठीक है, आजकल कोई दिक्कत नहीं है, चाहे मैं एक्सरसाइज करूँ या ना करूँ फिर भी सब बढ़िया है, पर मेरा वॉक पर जाने का मन है. इट्स गोना बी लाइक दैट. ईजी मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ सीम्स टू बी क्वाइट ईजी बिकॉज एक गुड टाइम पीरियड है, एक अच्छा समय है. तो अब गुड हेल्थ, फिजिकल एंड मेंटल गुड हेल्थ फील करोगे, आपको ऐसा महसूस होगा कि भाई लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, क्योंकि वो फिजिकल और मेंटल पीस है. एज सच कोई हेल्थ इशू होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, बहुत कूलनेस यहाँ नज़र आ रही है. आपका जो एक तरह से फोकस है वो अपने काम पर है, लीडरशिप पर है, रोमांटिक रिलेशनशिप्स पर है. ऑल राइट. और आपको अगेन कोई और मैनिपुलेट नहीं कर सकता. यू आर एबल टू सी थ्रू पीपल कि क्या ये पर्सन सही है या ये पर्सन मेरे अगेंस्ट ही प्लानिंग प्लॉटिंग कर रहा है. सो यू आर एबल टू सी थ्रू पीपल एज वेल. तो एक ईजी ब्रीजी टाइम पीरियड चल रहा है आपके फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ के बारे में ये नाइट ऑफ कप्स शो करता है. आप इमोशनली बहुत खुश हो, इमोशनली एट पीस हो. नाइट ऑफ कप्स वैसे ना रोमांस को शो करता है, लव को रिप्रेजेंट करता है. तो यू लव योर सेल्फ एंड बिकॉज यू लव योर सेल्फ यू हैव दिस फीलिंग ऑफ लव विद इन यू. तो दूसरे को भी फिर आपसे वो फीलिंग आती है क्योंकि वो आप फील कर रहे हो, तो वैसा वाइब्रेशन इन्वायरमेंट में इमिट कर रहे हो. तो इस वजह से आप एक राइट पर्सन अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाओगे. You are a being of love. That's why that's why you will be able to attract someone जो अपने आप से बहुत प्यार करता है और आपसे भी बहुत प्यार करेगा. ऐसा person आप अपनी तरफ attract करो क्योंकि खुद you are giving this kind of energy, this kind of vibration. Last but not the least, यहाँ पर और क्या indication है pile number 3 के लिए for the second half of 2024. So we have the unicorn here. Invite serendip or something. Okay, I won't be able to pronounce it, but yes, this unicorn card shows something extraordinary coming in. You living an extraordinary life, you seeing the magic of life. Ek again ek easy time period अगेन जहाँ पर चीज़ें अपने आप मूव फॉरवर्ड करती है और आप भी उन चीज़ों के साथ मूव फॉरवर्ड कर पाते हो. यू आर गोइंग विद द फ्लो. जब हम गो अगेंस्ट द फ्लो करते हैं तब हमें जोर पड़ता है या जोर लगाना पड़ता है, पर यहाँ पर यू आर गोइंग विद द फ्लो. थिंग सीम्स टू बी क्वाइट ईजी. चीज़ें आपके पास ऑटोमेटिकली आ रही है, आपको नहीं उसके लिए ज़्यादा एफर्ट करना पड़ रहा. सो थिंग्स सीम्स टू बी क्वाइट ईजी, पीसफुल, लविंग. एक अच्छे पेस में लाइफ चल रही है, फॉरवर्ड मूव कर रही है. सो ऐसा टाइम आपके लिए आ रहा है पाइल नंबर 3 सेकेंड हाफ ऑफ 2024 में. ऑल राइट सया, दैट वॉज इट. This was the reading for you. Astrology के लिए अगर हम यहाँ पर आपके लिए देखें pile number 3, तो yes, the sign of cancer, because cancer is about rest, rejuvenation, nourishment, food. And moon can be आत्मा कारका pile number 3. Moon जो है being the आत्मा कारका can make you foodie as well. Venus आपके second house में हो सकता है. वीनस अगर सेकंड हाउस में, या फिर सेकंड फ्रॉम मून वीनस हो सकता है, यानी मून को अगर हम असेंडेंट बनाएं तो सेकंड हाउस में वीनस हो, दैट कैन इवन हैपन. तो ये आपको स्वीट टूथ देगा. और मार्स भी हो सकता है सेकंड हाउस में पाइल नंबर 3 आपका,
या फिर सेकंड फ्रॉम मून कैन बी मार्स, विच शोज दैट आपको सेवरी फूड बहुत पसंद होगा, एक्स्ट्रा स्पाइसी फूड ज़्यादा पसंद होगा, मिर्च वाला खाना पसंद होगा, जो रेड रेड दिखता है ना खाना, जैसे टमाटो ज़्यादा ऐड कर दे या हम रेड चिली ऐड कर दे, ऐसा खाना आपको बहुत अच्छा लगेगा। ऐसी प्लेसमेंट्स आपके चार्ट में होगी। अगेन साइन ऑफ कैंसर, साइन ऑफ टॉरस भी, टॉरस कैंसर, साइन ऑफ कैप्रिकॉर्न, साइन ऑफ एरीज एज वेल, साइन ऑफ लियो, ये यहाँ पर प्रोमिनेंट होंगे। सो एरीज में अश्विनी भरणी कृतिका, टॉरस में कृतिका स्पिल करता है रोहिणी मृगसेरा, फिर कैंसर में पुनर्वासु पुष्या अश्लेषा। पुष्या इज ऑल्सो नक्षत्र ऑफ फूडी, सो यू कैन हैव योर सनमून आत्मा कारका सेनेट सेनेट लॉर्ड एंड पुष्या नक्षत्र। इट शोज दैट मिल्क प्रोडक्ट्स आपको बहुत अच्छे लगेंगे, एक्स्ट्रा चीज़ एक्स्ट्रा बटर डालना आपको अपने खाने में बहुत अच्छा लगेगा, पनीर कैन बी योर फेवरेट। एंड या द साइन ऑफ इवन द साइन ऑफ लियो, तो लियो में माघा पूर्व फल्गुनी उत्तर फल्गुनी, फिर साइन ऑफ सेजिटेरियस में मूला पूर्व अषाढ़ा उत्तर अषाढ़ा, कैप्रिकॉर्न में उत्तर अषाढ़ा श्रावण धनिष्ठा। तो इन साइंस इन नक्षत्रास में आपके सनमून राइजिंग आत्माकार का सेंडेंट सेंडेंट लॉर्ड या फिर कोई और प्लैनेट जरूर प्लेस होंगे D1 D12 या D9 अवांश चार्ट में। ऑल राइट, सो या दैट वॉज इट, दिस वॉज द रीडिंग। डू लेट मी नो हाउ दिस रीडिंग रेजनेट्स विद यू इमोशनली साइकोलॉजिकली एस्ट्रोलॉजिकली। डू राइट एंजल ब्लेसिंग इन द कमेंट सेक्शन बिलो। डू लाइक दिस वीडियो रीडिंग एंड फॉर मोर सच रीडिंग्स प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल। एंड इफ यू इंटरेस्टेड इन पर्सनल रीडिंग, आई डू एस्ट्रो टैरो रीडिंग एंड नक्षत्र कुंडली रीडिंग। यू कैन बुक योर सेल्फ अ रीडिंग फ्रॉम अ वेबसाइट, द लिंक टू माई वेबसाइट इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो। इफ यू इंटरेस्टेड इन दीज ब्रेसलेट, दीज आर हैंडमेड लेंस एनर्जाइज्ड बाय मी, यू कैन गेट दीज ब्रेसलेट सेट्स ऑन द वेबसाइट इटसेल्फ। राइट नाउ वेयरिंग द सिट्रीन एमेथिस्ट एंड द पिंक टाइगर आईज, यू कैन गेट दम for yourself or for your loved ones, and I shall see you in the next reading pile 3. Tab tak ke liye be positive, stay happy.